Down the ages past, Allah sent his messengers to deliver humankind from darkness to light. That's also the ongoing mission of Islamic Research Foundation, or IRF, spreading the truth of Allah's final message to mankind. Founded in 1991, IRF today offers some of the best services and facilities in the world for presenting an understanding of Islam in an objective and scientific way. Its programs are primarily focused on correcting misconceptions and promoting understanding of Islam. IRF also imparts Dawah training to Da'is to aptly convey the message of Islam. Dr. Zakir Naik, president of IRF, reaching out across countries worldwide, from America to Europe to Africa to Asia to Australia, strives to clarify Islamic viewpoints. He dispels the many media myths and anti-Islamic prejudices propagated the world over by anti-Islamic forces. IRF today is creating a change in the hearts and minds of millions of Muslims and non-Muslims worldwide towards a proper understanding and respect for Islam. Have a question or doubt about Islam and its teachings? Now you know, one of the best resource centers to get convincing answers from is Islamic Research Foundation, Mumbai, India. For more information, log on to our website www.irf.net. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کی اس بابرکت مجلس میں میں منظور شیخ آپ سے بحیثیت آپ کے میزبان کے آپ سے مخاطب ہوں پروگرام کا آغاز ہم کر رہے ہیں تلاوت کلام پاک سے ہم نے قرأت جو تدویر میں ہوگی اور یہ اسلامک انٹرنیشنل اسکول جو ڈاکٹر ذاکر نائک کے زیر اہتمام چلتا ہے اسی کے ہونہار طالب علم فارغ نائک آپ کے سامنے کریں گے ڈاکٹر ذاکر کے فرزند جناب فارغ نائک أيها الإخوة الأفاضل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسمي فارق نعي والآن أقدم أمامكم تلاوة القرآن الكريم برواية حفص عاصم الكوفي رحمهما الله من سورة الانفطار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم
يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم. جزاك الله فارق نائك. اب عربی میں حدیث پیش کرنے کے لیے اور अंग्रेज़ी में उसका तर्जुमा भी आपके सामने पेश करने के लिए आपके सामने ज़िक्रा नायक आ रही हैं, वो भी डॉक्टर ज़ाकिर नायक की बेटी हैं। أيها المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسمي ذكرى نايك والآن أقدم أمامكم حديث النبوي مع الترجمة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات يشرك بالله شيئا دخل النار وقلت أنا من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة متفق عليه. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه narrated that the Prophet peace be upon him said that whoever dies without worshipping Allah will surely enter the hell. And I said, whoever dies with worshipping Allah will surely enter paradise. Muttafaqun alayh. अब आपके सामने इस्लामिक सॉन्ग अंग्रेजी में पेश करने के लिए डॉक्टर जाकिर नायक की बेटी ही रुशदा नायक आपके सामने आ रही है. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسولنا القرآن وديننا الإسلام أركان الجليلة دعائم الفضيلة هيا الشهادتان كعينة الإيمان والصوم والصلاة والحج والزكاة. A guide is the Quran, a religion is Islam. Five noble pillars upholding what is virtuous. To make the testimony is the base of faith and the fast and the prayer, the pilgrimage and charity. Dasturun al-Quran wa deenun al-Islam. أركانهم الجليلة دعائم الفضيلة ويا الشهادتان كعينة الإيمان والصوم والصلاة والحج والزكاة. To make the testimony is the base of faith and the fast and the prayer, the pilgrimage and charity. जजाक अल्लाह बेटी. अब हम खुतबे इस्तकबालिया के लिए शाह हुसैन कादरी साहब को ज़हमत दे रहे हैं. नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद. मौजिज़ हाज़रीन, आज बतारीख 20 मई 2006 बरोज़ हफ्ता शहर हैदराबाद के इस वसी और आरीस मैदान में मुनक्किद होने वाले इस अजीम व शान इजलास आम के मुकर्रर डॉक्टर ज़ाकिर नायक, नाज़िम जलसा मंजूर शेख और उनके अहबाब और शहर हैदराबाद और दूर दराज के इलाक़े से आई हुई इस जम गफ़ीर की खिदमत में सबसे पहले हदिया सलाम पेश करते हैं और उनका तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं. ये एक लाजवाल हकीकत है कि इस्लाम जो कि एक आफाकी और आलमी मज़हब है, इसकी बुनियाद अमन और सलामती, इंसानियत नवाजी, हमदर्दी व गम फरकी और सुकून और इत्मीनान पर है.
इस्लाम की पूरी तारीख इस बात की गवाह है कि इस्लाम इंसानियत के लिए रहमत है, ना कि ज़हमत, जो आज के इस अजीम और शान इजलास का मौजू है। इस मौके पर हम दुनिया के अजीम इस्लामिक स्कॉलर और इस इजलास के मुकर्रर डॉक्टर ज़ाकिर नायक साहब का एक बार फिर पुरजोश के साथ इस्तकबाल करते हैं। अल्लाह से दुआ है कि ये इजलास अपने मकसद में एक कामयाब इजलास साबित हो और इस्लाम के ख़िलाफ़ उठाए जाने वाले प्रोपेगेंडों का जवाब भी साबित हो। फ़खत वस्सलाम, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। ख़वातीन हज़रात, ये एक तल्ख हकीकत है कि गुज़िश्ता कई सदियों से दावत का काम, जो एक अहम फरीज़ा था हमारे लिए, हमने उसकी अहमियत, उसकी अफादियत को तस्लीम नहीं किया, लिहाजा नतीजा हमारे सामने है। मगर चूँकि अल्लाह ताला को ये दीन पसंद है, कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है इन्नद्दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, लिहाजा वो ऐसे ऐसे लोगों को इस युग में भी आगे लाता गया जो इस्लाम और उसके दीन की खिदमत कर सकें। ऐसा ही एक नौजवान आज से तकरीबन 15 बरस पहले MBBS की मेडिकल तालीम से फारिग होकर एक कामयाब डॉक्टर बनने के ख्वाब देख रहा है। वालदैन इस नौजवान की तरफ पुरुमीद नज़रों से देखते हैं कि उनका होनहार बेटा एक कामयाब डॉक्टर साबित होगा, मगर अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। शेख अहमद दीदार साहब का दौरे बम्बई ने इस नौजवान की ज़िंदगी की काया पलट दी और ये नौजवान आज आपके सामने और कोई नहीं, डॉक्टर ज़ाकिर नायक हैं। इस क़दर अल्लाह ने इनकलाब पैदा कर दिया आपके जहन में कि आपने जिस्मानी इलाज को छोड़कर रूहानी इलाज को तरजीह दी, खिदमत दीन में लग गए, डॉक्टरी को खैराबाद कह दिया और दावत के मैदान में सरगर्म अमल हो गए, नए नए तजुर्बे करते चले गए कि दावत के कामों को ज़्यादा से ज़्यादा मुअस्सर तरीके से पेश किया जा सके। लिहाजा आपने इस्लाम के साथ साथ दीगर मज़ाहिब के तकाबली मुताले को अपनाया, गैर मज़ाहिब के मुकद्दस किताबों को पढ़ा, उसमें महारत हासिल की, मगर ये आपकी इनकसारी है कि आप अपने आप को इस्लाम और कंपैरेटिव रिलीजन का एक तालिबे इल्म समझते हैं। आपकी इस लगन ने और जो मौजूदा सूरत हाल हमारे सामने इस्लाम के ताल्लुक से है, उसने आपको और सरगर्म अमल किया। आपने इस्लाम का सही रुख पेश करने के लिए दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक का दौरा किया, इस्लाम का सही रुख पेश करने की कोशिश की। इसी तरह हमारे मुल्क हिंदुस्तान में भी आपने कई बड़े बड़े शहरों में, जिसमें नुमाया तौर पर दिल्ली है, आपका शहर हैदराबाद है, बेंगलोर में खुसूसन आपने एक बड़ी तारीख साज तकरीर की थी जो श्री श्री रविशंकर के साथ हुई थी। ये मुबाहसा लाइव टेलीकास्ट भी किया गया था। आपने दावती सरगर्मियों को और फ़रोग देने के लिए मौजूदा ज़राए अबलाग का सहारा लिया, आपने टेक्नोलॉजी जो आज मीडिया की है उसको अपनाया, सबसे पहले IRF में तैयार की गई तकरीरों के कैसेट्स इंटरनेशनल चैनल्स पर जाने लगे, आपकी तकरीरें तकरीबन 150 ममालिक में सुनी और देखी जाने लगी, मगर इस पर आपने इक्तफा नहीं किया और आपके दिल में एक लगन थी कि कुरान और सुन्नत के रोशनी में सही तौर पर इस्लाम की सूरत को पेश करने के लिए एक चैनल ऐसा हो जिसके लिए आप कोशा रहे। अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी ये लगन को अल्लाह ताला ने कामयाबी अता फरमाई और आपने, आपके ज़ेरे निगरानी एक टीवी चैनल का इजरा हुआ जिसका नाम है PEACE TV, और इसका इजरा उस तारीख सात दिन को हुआ जिसका ज़िक्र मैंने अभी किया था। मैं अब अपने आप को समेटते हुए
डॉक्टर जाकिर से गुजारिश करूंगा कि वो आज आपके सामने इस्लाम इंसानियत के लिए रहमत न के जहमत इस उनवान पर आपसे खिताब फरमाएं। डॉक्टर जाकिर नायक बनवान इस्लाम इंसानियत के लिए रहमत न के जहमत। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अल रसूलिल्लाह व आलि व सहाबी अजमईन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वकुल जाल हक व ज़ाकिल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दत मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों, मैं आप सबका खैर मकदम करता हूँ इस्लामिक तरीके से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह सुबहान व ताला की सलामती, रहमत और बरकत आप सब पर हो। मुझे बेहद खुशी हो रही है कि फिर से एक बार, तकरीबन 6 साल के बाद, मैं फिर से एक बार हैदराबाद तकरीर के दौरे के सिलसिले में आया हूँ। आप जैसे जानते हैं कि मैं तकरीर अक्सर अंग्रेज़ी में करता हूँ। चंद मौाक़े पे जब ऑर्गेनाइज़र्स इसरार करते हैं, मैं कोशिश करता हूँ मेरी कमज़ोर उर्दू या हिंदी में कुछ तकरीर करूँ। क्योंकि मेरी तालीम सिर्फ अंग्रेज़ी ज़बान में हुई है, इसीलिए ज़ाहिर है कि इस उर्दू तकरीर में मैं काफ़ी गलतियां करूंगा। इसीलिए तकरीर के शुरू में मैं आप सब से माजरत चाहता हूं इन गलतियों के लिए, और उम्मीद करता हूं कि आप इन गलतियों को नज़रअंदाज करेंगे और तकरीर के पैगाम पर तवज्जो करेंगे। आज की तकरीर का उन्वान है इस्लाम इंसानियत के लिए रहमत ना के जहमत। इस्लाम लफ्ज़ सलम या सलाम से आता है, जिसके मानी है सलामती, अमन। इस्लाम आता है लफ्ज़ सिल्म से भी, जिसके मानी है अपनी रज़ा अल्लाह के हवाले करना। मुख्तसरन इस्लाम के मानी है सलामती या अमन हासिल करना अपनी रज़ा अल्लाह के हवाले करने के बाद। इस्लाम एक ऐसा मज़हब है जो इंसान की दोनों ज़रूरियात पूरी करता है, जिस्मानी भी और रूहानी भी। इस्लाम की सबसे अहम किताब है कुरान मजीद। ये कुरान मजीद अल्लाह सुबहाना व ताला की आखिरी किताब है जो नाजिल की गई थी आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस कुरान में इंसानियत के मसाइल का हल है। दिस कुरान इज द मोस्ट पॉजिटिव बुक इन द वर्ल्ड। ये सारे आलम में सबसे बेहतरीन किताब है। इट इज अ प्रोक्लेमेशन टू ह्यूमैनिटी। ये इंसानियत के लिए एक पैगाम है। इट इज अ फाउंटेन ऑफ मर्सी एंड विजडम। रहमत और हिकमत का सरचश्मा है। इट इज अ वार्निंग टू द हीडलेस। गाफिलों के लिए तंबी है। इट इज अ गाइड टू द एरिंग। भटके हुए लोगों के लिए रहबर है। इट इज एन अश्योरेंस टू दोज इन डाउट। शक करने वालों के लिए इत्मीनान है। इट इज अ सॉलेस टू द सफरिंग। परेशानी में मुब्तिला हुए लोगों के लिए रहमत है। एंड इट इज अ होप टू दोज इन डिस्पेयर। मायूस के लिए एक उम्मीद है। ये अल्लाह सुबहाना व ताला का आखिरी पैगाम कुरान मजीद सारी इंसानियत के मसाइल का हल है। अल्लाह सुबहाना व ताला फरमाते हैं सूरह रौद में, सूरह नंबर 13 आयत नंबर 38 में, लिकुल्ली अजलिन किताब, और हर दौर में हमने एक किताब नाजिल की। अल्लाह सुबहाना व ताला ने कई किताबें नाजिल की।
लेकिन कुरान मजीद अल्लाह सुबहाना व ताला की आखिरी किताब है जो नाजिल की गई थी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। जितने भी किताबें, जितने भी वही जो कुरान मजीद से पहले आए, वो सिर्फ एक कौम के लिए थी और उसका सारा पैगाम मुकम्मल तौर पे सिर्फ एक महदूद वक्त के लिए था। लेकिन क्योंकि कुरान मजीद अल्लाह सुबहाना व ताला की आखिरी किताब है, आखिरी वही है, इसीलिए वो सिर्फ मुसलमानों या सिर्फ अरबों के लिए नाजिल नहीं की गई थी। कुरान मजीद सारी इंसानियत के लिए है और अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह इब्राहिम में सूरह नंबर 14 आयत नंबर 1 में, अलिफ लाम रौ, हमने ये किताब नाजिल की मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ताकि वो इंसानियत को अंधेरे से रोशनी में ले आए। अल्लाह ताला ये नहीं फरमाते कि हमने किताब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल की ताकि वो मुसलमानों या सिर्फ अरबों को अंधेरे से रोशनी में ले आए, लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने ये किताब नाजिल की मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ताकि वो सारी इंसानियत को अंधेरे से रोशनी में ले आए। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह इब्राहिम में सूरह नंबर 14 आयत नंबर 52 में, ये एक पैगाम है सारी इंसानियत के लिए और खबरदार कर रहा है कि खुदा अल्लाह एक है और समझदारों के लिए यह हिदायत है। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 185 में, रमदान वो महीना है जिसमें कुरान मजीद नाजिल किया गया था फुरकान के लिए और सारी इंसानियत के लिए एक हिदायत है। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अज़ुमर में सूरह 39 आयत नंबर 41 में कि हमने कुरान मजीद नाजिल किया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ताकि वो सारी इंसानियत को हिदायत दे, सिर्फ मुसलमान या सिर्फ अरबों को नहीं लेकिन सारी इंसानियत को। ये कुरान मजीद इंसानियत के सारे मसाइल का हल है और अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह फातिर में सूरह नंबर 35 आयत नंबर 24 में, व इम मिन उम्मतिन इल्ला खला फिहा नज़ीर, नहीं है कोई कौम जिसमें हमने खबरदार करने वाला नहीं भेजा। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह रौद में सूरह नंबर 13 आयत नंबर 7 में, वली कुल्ली कौम इन हाद, और हर कौम में हमने हिदायत की राह दिखाने वाला भेजा, हमने एक खबरदार करने वाला भेजा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लिखा है मिश्कात अल मसाबी में जिल्द नंबर 3 हदीस नंबर 5737 कि अल्लाह सुबहाना व ताला ने इस ज़मीन पर 1,24,000 पैगंबर भेजे, लेकिन जितने भी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले आए वो सिर्फ अपने कौम के लिए थे और उनका सारा पैगाम मुकम्मल तौर पे एक महदूद वक्त के लिए था। लेकिन क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह सुबहाना व ताला के आखिरी पैगंबर है, वो सिर्फ मुसलमान या सिर्फ अरबों के लिए नहीं भेजे गए थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अंबिया में सूरह नंबर 21 आयत नंबर 107, वमा अरसलना का इल्ला रहमतिल आलमीन, के हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा रहमत बना के सारे आलमीन के लिए, सारे इंसानियत के लिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह सबा में सूरह नंबर 34 आयत नंबर 28 में, वमा अरसलना का इल्ला काफ़तल लिन्नास बशीरो व नज़ीरो, हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक आलमी पैगंबर बना के भेजा ताकि वो लोगों को सीधी राह दिखा सके और बुराई से रोके। क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर थे, वो सिर्फ अरबों या मुसलमानों के लिए नहीं भेजे गए थे लेकिन सारी इंसानियत के लिए। लेकिन आज हम जब इंटरनेशनल मीडिया देखते हैं, इंटरनेशनल मीडिया पे पढ़ते हैं, हम ये देखते हैं कि आज का इंटरनेशनल मीडिया, चाहे वो इंटरनेशनल न्यूज़पेपर्स हो, इंटरनेशनल मैगजीन्स हो, इंटरनेशनल रेडियो ब्रॉडकास्ट स्टेशंस हो या इंटरनेशनल टेलीविज़न सैटेलाइट चैनल्स हो, इस पे हम देखते हैं कि कहा जा रहा है कि इस्लाम इंसानियत के लिए
जहमत है। ये इंटरनेशनल मीडिया ये कह रही है कि इस्लाम इंसानियत के लिए मसला है। ये इंटरनेशनल मीडिया इस पैगाम को फैला रही है कि इस्लाम इंसानियत के लिए जहमत है, इस्लाम इंसानियत के लिए मसला है। और हम देखते हैं कि बड़ा प्रोपेगेंडा हो रहा है ये मीडिया में, और इस्लाम के बारे में गलत फहमियाँ फैलाई जा रही है। एक आर्टिकल जो टाइम मैगजीन में छपा था 16 अप्रैल को सन 1979 में, 16 अप्रैल 1979 इन टाइम मैगजीन, और इसमें लिखा था कि 150 साल में सन 1800 से सन 1950 के दरमियान, इन 150 साल में 60,000 से ज़्यादा किताबें इस्लाम के ख़िलाफ़ लिखी गई है, 60,000 से ज़्यादा इस्लाम के ख़िलाफ़ किताबें लिखी गई है। इसका मतलब हर रोज़ एक से ज़्यादा किताब लिखी गई है इन 150 साल में, और उसके बाद ये तादाद बढ़ती जा रही है। और खुसूसन 11 सितंबर 2001 के बाद ये तादाद कई गुना बढ़ गई है। हर रोज़ कई किताबें लिखी जा रही है इस्लाम के ख़िलाफ़ और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़। और मीडिया कई स्ट्रेटजीज इस्तेमाल करती है इस्लाम को बदनाम करने के लिए। अक्सर ये मीडिया दे पिक अप द ब्लैक शीप ऑफ द कम्युनिटी। जो लोग नाम के मुसलमान हैं, अपने ज़िंदगी में इस्लाम पर अमल नहीं करते, इन लोगों को मीडिया हाईलाइट करती है और बताती है कि ये आम मुसलमान हैं। अक्सर मुसलमान इस तरीके के होते हैं। दे पिक अप द ब्लैक शीप ऑफ द कम्युनिटी एंड पोर्ट्रे देम लाइक एग्जेम्पलरी मुस्लिम। और हर मज़हब में कई लोग हैं, और इस्लाम में भी कुछ लोग हैं जो अपने मज़हब पर अमल नहीं करते। मीडिया इन लोगों को टारगेट करती है, और मीडिया में इन्हें हाईलाइट किया जाता है कि अक्सर मुसलमान ऐसे होते हैं। अगर एक नई गाड़ी मार्केट में लॉन्च होती है, मिसाल के तौर पे मर्सिडीज 500 SEL, एक नई मॉडल मर्सिडीज़ की लॉन्च होती है, और आप जानना चाहते हैं कि ये गाड़ी कितनी अच्छी है, और इस गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील के पीछे एक ऐसे शख्स को बिठाते हैं जो गाड़ी चलाना जानता ही नहीं, ड्राइविंग जानता ही नहीं, वो शख्स गाड़ी को चलाते समय गाड़ी का एक्सीडेंट कर देता है, गाड़ी को ठोक देता है। मैं ये जानना चाहता हूँ, आप किसको जिम्मेदार ठहराएंगे, किसको कसूरवार ठहराएंगे, मर्सिडीज गाड़ी को या ड्राइवर को? बट नेचुरल, आप ड्राइवर को कसूरवार ठहराएंगे, जिम्मेदार ठहराएंगे। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि गाड़ी कितनी अच्छी है, आपको उसके स्पेसिफिकेशंस, उस गाड़ी के बारे में तहकीक करना चाहिए। उसका पिकअप क्या है, उस गाड़ी का एवरेज क्या है, उसके गियर्स कितने हैं, उसकी स्पीड कितनी है, उसके सेफ्टी मेजर्स क्या है। इसी तरीके से अगर आपको इस्लाम के बारे में जानना है, तो आप मुसलमानों को मत देखिए, आप इस्लाम के किताबों की तहकीक कीजिए। और इस्लाम की बुनियादी किताब है कुरान मजीद और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस। अगर आप इस्लाम को जानना चाहते हैं तो कुरान मजीद को पढ़िए और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सही हदीस को पढ़िए, फिर आपको पता लगेगा इस्लाम कैसा मज़हब है। अगर आप गाड़ी को टेस्ट ड्राइव करना चाहते हैं, तो ऐसे एक्सपीरियंस एक्सपर्ट ड्राइवर को गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील के पीछे बिठाइए जो ड्राइविंग जानता है। अगर आपको एक अच्छे मुसलमान को देखना है, जो सबसे बेहतरीन एग्जांपल, सबसे बेहतरीन मिसाल है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये एक तरीका है मीडिया को इस्लाम को बदनाम करने का। दूसरा तरीका जो मीडिया इस्तेमाल करती है वो है कुरान मजीद
कि कई आयतों का हवाला देती है और उसे आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट करती है, पसे मंजर के खिलाफ कोट करती है। कुरान मजीद की आयत का हवाला देती है और कोट करती है, लेकिन ये पस मंजर के खिलाफ है। और सबसे आम आयत जो मीडिया कोट करती है इस्लाम को बदनाम करने के लिए, वो है कि कुरान मजीद में लिखा है, जहाँ भी आप काफिर को पाओ उनका कत्ल करो। और अक्सर इस्लाम के खिलाफ किताबें लिखने वाले, इस्लाम के क्रिटिक इस आयत को कोट करते हैं। और इस देश में, जो हिंदुस्तान में इस्लाम के खिलाफ जो लिखने वाला एक शख्स है, उसका नाम है अरुण छुरी। आपने उसके बारे में सुना होगा। वो भी अपनी किताब में लिखता है, वर्ल्ड ऑफ फतवाज में, वो हवाला देते हैं कुरान मजीद का, सूरह तौबा सूरा नंबर 9 आयत नंबर 5 कुरान मजीद में लिखा है। वो शख्स कहता है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जहाँ भी आप काफिरों को पाओगे, ब्रैकेट्स नॉन मुस्लिम इनटू ब्रैकेट्स हिंदू, आप उनका कत्ल करो। और जब कुरान मजीद खोलते हैं और सूरह तौबा सूरा नंबर 9 आयत नंबर 5 को पढ़ते हैं, इसमें बेशक लिखा है कि जहाँ भी आप मुशरिकों को पाओ उनका कत्ल करो, लेकिन ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, पस मंजर के खिलाफ है। पस मंजर जानने के लिए, कॉन्टेक्स्ट जानने के लिए हमें पढ़ना चाहिए सूरह तौबा सूरा नंबर 9 आयत नंबर 1 से। आयत नंबर 1, 2, 3, 4, 5 में अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाते हैं कि एक सुलह थी, अमन था, समझौता था मुसलमान और मुशरिकीन मक्का के दरमियान। और ये सुलह एक तरफा मुशरिकीन मक्का ने तोड़ दिया। अल्लाह सुबहाना व तआला आयत नंबर 5 सूरह तौबा सूरा नंबर 9 में फरमाते हैं मुशरिकीन मक्का से कि अगर आप 4 महीनों में अपने आप को नहीं सुधारेंगे तो ऐलान जंग। क्योंकि इन मुशरिकीनों ने सुलह को तोड़ दिया था। और इसके बाद जब जंग होती है, अल्लाह सुबहाना व ताला सूरह तौबा सूरा नंबर 9 आयत नंबर 5 में जंग के मैदान में फरमाते हैं कि जहां भी आप मुशरिक को पाओ उनका कत्ल करो। ये जंग के मैदान में अल्लाह ताला मुसलमानों से कह रहे हैं। ये आम बात है कि कोई भी सिपा सलार अपने सिपाही की हिम्मत अफजाई के लिए ये नहीं कहेगा कि आप डर जाओ, आप भाग जाओ, जब भी आप दुश्मन को देखेंगे तो डर के भाग जाओ। कोई भी सिपा सलार अपने सिपाहियों को हिम्मत अफजाई के लिए यही कहेगा कि जब भी आप दुश्मन को जंग के मैदान में देखेंगे, डरिए मत, उनसे लड़ो, उनका कत्ल करो। इसी पस मंजर में अल्लाह सुबहाना व ताला मुसलमानों से कहते हैं, जब भी दुश्मन, जब भी काफिर मैदान जंग में आते हैं आपसे लड़ने के लिए, तो आप डरिए मत, आप इनका कत्ल करो, आप डरिए मत, आप इनका कत्ल कीजिए। तो ये जंग के मैदान में हैं, अल्लाह सुबहाना व ताला मुसलमानों से कहते हैं जब दुश्मन आपका सामना करते हैं मैदान जंग में, तो उनका कत्ल कीजिए। मिसाल के तौर पे अगर यूएसए और वियतनाम लड़ रहे हैं और यूएस के आर्मी जनरल या प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए कहते हैं अपने सिपाहियों से जंग के मैदान में कि जहाँ भी आप वियतनामीज को पाओ उनका कत्ल करो, अगर मैं ये आज की तारीख में कहूँगा कि यूएस प्रेसिडेंट आज कहते हैं कि जहाँ भी आप वियतनामीज को पाओ उनका कत्ल करो, मैं उन्हें कसाई साबित करूँगा। ये कॉन्टेक्स्ट में है, जंग के मैदान में। और हम देखते हैं, मैं पूछता हूँ अरुण शूरी से कि एक भी मुसलमान ने अरुण शूरी को कत्ल करने की कोशिश की? कभी पढ़ा आपने? अगर ये सच होता था तो क्या अरुण शूरी जिंदा बचता था हिंदुस्तान में?
इसी से साबित होता है, कुरान मजीद में कहीं नहीं लिखा है, अल्लाह ताला कभी भी नहीं कहते कि जा भी आप काफिर को पाओ उनका कत्ल करो। ये जंग के मैदान में है, जब आपसे लड़ने आ रहे हैं तो आप डरिए मत, उनका कत्ल कीजिए। और अरुण शूरी अपनी किताब में सूरह तौबा सूरा नंबर 9 आयत नंबर 5 से जम करता है आयत नंबर 7 पर, कोई भी आम आदमी ये समझ जाएगा कि आयत नंबर 6 में उसके बीमारी का हल है, अरुण शूरी के बीमारी का हल है। आयत नंबर 6 में अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं कि अगर दुश्मन, अगर मुशरिक आपसे सुलह चाहते हैं, अमन चाहते हैं, तो सिर्फ उन्हें छोड़ मत दीजिए, लेकिन उनको हिफाजत के साथ एक महफूज जगह ले जाकर छोड़िए। आज के तारीख में सबसे रहम दिल सिपा सालार ये कहेगा अपने सिपाहियों से, अगर दुश्मन अमन चाहता है तो उसे छोड़ दो। लेकिन यहाँ अल्लाह ताला फरमाते सिर्फ छोड़िए मत, उनको हिफाजत के साथ एक महफूज जगह पे ले जाकर छोड़िए। और जितने भी आयत आप देखेंगे कुरान मजीद में जहाँ लिखा है कि जंग के मैदान में काफिरों का कत्ल करो, उसके फौरन बाद लिखा है कि अमन और बेहतर है, सुलह और बेहतर है, पीस इज बेटर। ये एक दूसरा तरीका है जो मीडिया इस्तेमाल करती है इस्लाम को बदनाम करने के लिए। तीसरा तरीका, मीडिया इस्लाम के बारे में ऐसी चीज़ें बयान करती है जो इस्लाम में मौजूद ही नहीं है। दीज थिंग्स आर एलियन टू इस्लाम। और कई बार मीडिया ये कहती है कि इस्लाम इंसानियत के लिए जहमत है, और कई बार मीडिया इस्लाम के तालिमात को ऐसे तरीके से पेश करती है, ये तालिमात इस्लाम में मौजूद है लेकिन इस तरीके से पेश करती है जैसे ये इंसानियत के लिए एक मसला है, ये इंसानियत के लिए जहमत है। और अगर हम इन तालिमात को समझेंगे तो हमें पता लगता है कि ये तालिमात हालांकि रहमत है, जहमत नहीं, ये मसला नहीं है, इंसानियत के मसाइल का हल है। मिसाल के तौर पे मीडिया कहती है मुस्लिम्स आर फंडामेंटलिस्ट, मुसलमान बुनियाद परस्त है। बुनियाद परस्त की मानी क्या है? What is the meaning of the word fundamentalist? बुनियाद परस्त वो शख्स है जो बुनियादी बातों पर अमल करता है। और अगर एक इंसान को अच्छा मैथमेटिशियन बनना है तो उसके लिए फर्ज है कि वो मैथमेटिक्स के बुनियादी बातों को जाने और उस पर अमल करे। जब तक वो मैथमेटिक्स के मैदान में, मैथमेटिक्स के शोबे में बुनियाद परस्त नहीं है, तब तक वो अच्छा मैथमेटिशियन बन ही नहीं सकता। अगर कोई शख्स को अच्छा साइंटिस्ट बनना है, उसके लिए जरूरी है कि वो साइंस के मैदान की बुनियादी बातों को जाने और उस पर अमल करे। जब तक वो साइंस के मैदान में बुनियाद परस्त नहीं बनता है, तब तक वो अच्छा साइंटिस्ट बन ही नहीं सकता। हम सब बुनियाद परस्त को एक ही लाठी से नहीं हाँक सकते। वी कैनॉट पेंट ऑल फंडामेंटलिस्ट विद द सेम ब्रश। हमें तहकीक करना चाहिए कि वो किस मैदान में बुनियाद परस्त है, किस शोबे में बुनियाद परस्त है। मिसाल के तौर पे अगर कोई शख्स बुनियाद परस्त चोर है, उसका पेशा है चोरी करना, वो शख्स माशरे के लिए अच्छा इंसान नहीं, वो एक अच्छा बुनियाद परस्त नहीं है। दूसरे और एक बुनियाद परस्त डॉक्टर है जिसका पेशा है हजारों इंसानों की जान बचाना, ये शख्स माशरे के लिए अच्छा इंसान है, ये अच्छा बुनियाद परस्त है। इसीलिए कोई भी बुनियाद परस्त को लेबल देने के पहले, लकब देने के पहले हमें तहकीक करना चाहिए किस मैदान में वो बुनियाद परस्त है। मैं
एक बुनियाद परस्त मुस्लिम हूं. I am a fundamentalist Muslim and I am proud to be a fundamentalist Muslim. मैं एक बुनियाद परस्त मुसलमान हूं और मुझे फक्र है कि मैं बुनियाद परस्त मुसलमान हूं, क्योंकि मैं इस्लाम की बुनियादी तालीमात को जानता हूं और कोशिश करता हूं इन पर अमल करने की. और मैं जानता हूं कि इस्लाम में एक भी चीज ऐसी नहीं कही गई है जो इंसानियत के खिलाफ है. आम तौर पे अगर आप तहकीक करेंगे, इस्लाम में एक भी आयत नहीं है, इस्लाम में एक भी तालीम ऐसी नहीं है जो उमूमन तौर पर इंसानियत के खिलाफ है. कुछ तालीमात गैर मुसलमान समझेंगे कि ये इंसानियत के खिलाफ है, क्योंकि शायद वो पस मंज़र को नहीं जानते, कॉन्टेक्स्ट को नहीं जानते, उस तालीम की वजह को नहीं जानते. लेकिन जब हम इनको सही तालीम देते हैं और इसकी वजह बताते हैं, तो एक भी इंसान सारी दुनिया में एक भी इस्लामी तालीम को नहीं बता सकता जो इंसानियत के खिलाफ है. ये मेरा चैलेंज है, ये मेरा दावा है. जब हम ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी पढ़ते हैं बुनियाद परस्त के मानी के लिए, इसमें लिखा है कि फंडामेंटलिस्ट इज अ पर्सन हु स्ट्रिक्टली अडियर्स टू द फंडामेंटल्स और डॉक्ट्राइन ऑफ एनी रिलीजन. बुनियाद परस्त वो शख्स है जो कोई भी मजहब के बुनियादी बातों या उसकी किताबों पर अमल करता है पुख्तगी के साथ, स्ट्रिक्टली. लेकिन जब हम रिवाइज्ड एडिशन पढ़ते हैं ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का, इसमें लिखा है कि फंडामेंटलिस्ट इज अ पर्सन हु स्ट्रिक्टली अडियर्स टू द फंडामेंटल्स और डॉक्ट्राइन्स ऑफ एनी रिलीजन स्पेशली इस्लाम. रिवाइज्ड ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में लिखा है कि बुनियाद परस्त वो शख्स है जो पुख्तगी के साथ कोई भी मजहब के फंडामेंटल्स, बुनियादी बातों या उसकी किताब को पुख्तगी से अमल करता है, खुसूसन इस्लाम. ये अल्फाज खुसूसन इस्लाम, स्पेशली इस्लाम जोड़ा गया है रिवाइज्ड डेफिनेशन में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के. जब भी आप ये लफ्ज बुनियाद परस्त सुनेंगे, फौरन आपके जहन में आ जाएगा मुसलमान, और आपके जहन में आएगा मुस्लिम्स आर एक्सट्रीमिस्ट, मुसलमान शिद्दत पसंद है. मैं कहता हूं मीडिया से, आई एम एन एक्सट्रीमिस्ट, मैं शिद्दत पसंद हूं. आई एम एक्सट्रीमली काइंड, आई एम एक्सट्रीमली लविंग, आई एम एक्सट्रीमली मर्सीफुल, आई एम एक्सट्रीमली ऑनेस्ट, मैं शिद्दत पसंद हूं. मैं इंतहा ईमानदार हूं, मैं इंतहा दयालु हूं, मैं इंतहा मोहब्बत करता हूं, मैं इंतहा हक पसंद हूं. मैं पूछना चाहता हूं कि कोई भी इंसान मुझे ये साबित कर सकता है कि इंतहा ईमानदार होना गलत है? ये कुरान मजीद में लिखा है. हम आधा ईमानदार नहीं हो सकते, हमें पूरा ईमानदार होना चाहिए. वी कान बी पार्शली ऑनेस्ट, जब हमारा फायदा है तो हम ईमानदार है, नहीं तो हम बेईमान हैं. कुरान मजीद में लिखा है कि आपको हमेशा पूरा पूरा ईमानदार होना चाहिए. इसीलिए मैं कहता हूं कि आई एम एन एक्सट्रीमिस्ट, मैं शिद्दत पसंद हूं, लेकिन उस शिद्दतों को पसंद करता हूं जो इंसान को सही रास्ते पे लेके जाते हैं, इंसानियत के लिए रहमत है ना कि जहमत. अक्सर हम देखते हैं कि मुसलमान घबरा जाते हैं और कहते हैं आई एम नॉट अ फंडामेंटलिस्ट, मैं बुनियाद परस्त नहीं हूं, मैं शिद्दत पसंद नहीं हूं, वो घबरा जाते हैं. मैं कहता हूं टर्न द टेबल्स ओवर, बाजी को पलटो, कब तक आप डरेंगे? और सारी दुनिया में मैं हमेशा कहता हूं कि मैं बुनियाद परस्त हूं, मैं शिद्दत पसंद हूं. और जब तक आप बुनियाद परस्त नहीं होगे, तब तक आप अच्छे मुसलमान बन ही नहीं सकते. अगर सारे इंसान इस दुनिया में बुनियाद परस्त मुसलमान बन जाएंगे, तो इंशाअल्लाह दुनिया में अमन हो जाएगा. जब मीडिया कहती है
इस्लाम इंसानियत के लिए ज़हमत है। हालांकि अगर आप तहकीक करेंगे और सही तरीके से इस्लाम को अमल में लाएंगे तो इस्लाम इंसानियत के लिए रहमत है। जो मीडिया कहती है कि ये फंडामेंटलिस्ट लोग प्रॉब्लम कर रहे हैं, मसला खड़ा कर रहे हैं इंसानियत के लिए, हालांकि अगर हर इंसान फंडामेंटलिस्ट मुस्लिम, बुनियाद परस्त मुसलमान बन जाएगा तो इंसानियत के सारे मसाइल हल हो जाएंगे। अगर हर इंसान एक एक्सट्रीमिस्ट मुस्लिम, एक इंतहा पसंद, शिद्दत पसंद मुस्लिम बन जाएगा हर इंसान, तो इंशाअल्लाह दुनिया में सिर्फ अमन और सलामती रहेंगी। मीडिया कहती है कि मुस्लिम्स आर टेररिस्ट, मुसलमान दहशतगर्द है। मैं कहता हूं कि हर मुस्लिम को दहशतगर्द होना चाहिए। एवरी मुस्लिम शुड बी अ टेररिस्ट। दहशतगर्द के मानी क्या है? दहशतगर्द मतलब अगर कोई इंसान दूसरे इंसान के दिल में दहशत पैदा करता है तो उसे कहते हैं दहशतगर्द। मिसाल के तौर पे जब भी कोई चोर पुलिस को देखता है तो उसके दिल में दहशत पैदा होती है, तो उस चोर के लिए पुलिस दहशतगर्द है। इसी तरीके से हर चोर जब मुसलमान को देखता है तो उसके दिल में दहशत पैदा होना चाहिए। जब भी कोई आदमी बलात्कार करता है और मुसलमान को देखता है उसके दिल में दहशत पैदा होना चाहिए। जब भी कोई इंसान गलत काम करता है और मुसलमान को देखता है उसके दिल में दहशत पैदा होना चाहिए। इस पस मंजर में, इस कॉन्टेक्स्ट में हर मुसलमान का फर्ज है कि वो दहशतगर्द बने। कुरान की आयत है सूरह अनफाल में, सूरह नंबर 8 आयत नंबर 60 में, कि ऐसे लोग जो माशरे के खिलाफ है, इंसानियत के खिलाफ है, उनके दिल में दहशत पैदा करो। मैं जानता हूं कि आमतौर पे दहशतगर्द उसे कहते हैं जो एक मासूम इंसान के दिल में दहशत पैदा करता है। इस कॉन्टेक्स्ट में, इस पस मंजर में कोई भी मुसलमान कोई भी मासूम इंसान के दिल में कभी भी दहशत नहीं पैदा करना चाहिए। सिर्फ वो लोग जो इंसानियत के खिलाफ है, मिसाल के तौर पे चोर, बलात्कार करने वाले इंसान, इन लोगों के दिल में दहशत पैदा करना चाहिए। और कई बार हम देखते हैं कि एक काम के लिए दो अलकाब दिए जाते हैं, वही शख्स वही काम लेकिन दो अलकाब। मिसाल के तौर पे हिंदुस्तान को आज़ादी मिलने के पहले, तकरीबन 60 साल पहले, अंग्रेज़ इस देश पे हुकूमत कर रहे थे। कई हिंदुस्तानी इस देश के आज़ादी के लिए लड़ रहे थे। ये लोग को अंग्रेज़ गवर्नमेंट कहती थी कि ये दहशतगर्द है, दीज आर टेररिस्ट। लेकिन हम आम हिंदुस्तानी इन लोगों को कहते थे देशभक्त, पेट्रियट्स। वही शख्स वही काम, टू डिफरेंट लेबल्स, दो अलकाब। अगर हम ब्रिटिश हुकूमत, अंग्रेज हुकूमत के नज़रिए से वाकिफ है और मानते हैं कि उन लोगों को हिंदुस्तान पे हुकूमत करने का हक था, तो हमें मानना पड़ेगा कि ये लोग दहशतगर्द थे। लेकिन अगर हम आम हिंदुस्तानी के नज़रे से वाकिफ़ है और मानते हैं कि अंग्रेज़ हिंदुस्तान में तिजारत करने आए थे, उन्हें हम पे हुकूमत करने का कोई हक नहीं, तो हम मानेंगे ये लोग देशभक्त थे, पेट्रियट थे, फ्रीडम फाइटर्स थे। इसीलिए कोई भी लकब देने के पहले हमें तहकीक करना चाहिए कि किस वजह से वो आदमी जिद्दोजहद कर रहा है, लड़ रहा है। और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में हैदराबाद की प्रेस मुझसे ये पूछ रही थी कि मुसलमान हमेशा टेररिस्ट क्यों हैं, तो मैंने उनसे कहा कि ब्रिटिश हुकूमत, अंग्रेज़ हुकूमत 60-70 साल पहले भगत सिंह को टेररिस्ट कहती थी। तो उसने कहा कहती थी,
आप इसको मानते? उसने कहा नहीं मैं नहीं मानता हूं। तो मैंने कहा मैं भी नहीं मानता हूं कि भगत सिंह टेररिस्ट था, मैं भी नहीं मानता हूं कि भगत सिंह दहशतगर्द था। तो मैंने उससे पूछा, उस टाइम जब अंग्रेज कहते थे कि भगत सिंह टेररिस्ट है, आप उनकी बातों को नहीं माने, आज जब वो कहते हैं कि मुसलमान टेररिस्ट है, आज आप क्यों उनकी बात को मानते हैं? तो वो रिपोर्टर हंसने लगा। तो मैंने कहा कि आप हिंदुस्तान के बारे में जानते हैं, आप मुसलमान के बारे में नहीं जानते। आप ये नहीं जानते कि जो वेस्टर्न मीडिया, अमेरिकन प्रेस, ब्रिटिश प्रेस मुसलमान को टेररिस्ट कह रही है, आप उनके बारे में, उनके पस मंजर, उनके कॉन्टेक्स्ट को नहीं जानते, उनके हालात को नहीं जानते। और आप ऐसी मिसाल आलमी हिस्ट्री में कई बार देखेंगे। मिसाल के तौर पे 19वीं सदी में, इन द 19th सेंचुरी, 1875 में अमेरिकन रेवोल्यूशन था। अंग्रेज लोग अमेरिका पर हुकूमत कर रहे थे, कई अमेरिकन अपनी देश की आज़ादी के लिए लड़ रहे थे, और ब्रिटिश हुकूमत इन लोगों को टेररिस्ट कहती थी। और सबसे नंबर वन टेररिस्ट ब्रिटिश हुकूमत के लिए उस वक्त था जॉर्ज वॉशिंगटन। यही नंबर वन टेररिस्ट जो अंग्रेज हुकूमत कहती थी, चंद साल बाद वो बन जाता है यूएसए का प्रेसिडेंट। आप सोच सकते हैं, नंबर वन टेररिस्ट यूएसए का प्रेसिडेंट बन जाता है। और ये रोल मॉडल है, गॉड फादर है, बाकी सब प्रेसिडेंट जितने भी आते हैं वो उसे रोल मॉडल समझते हैं, इंक्लूडिंग जॉर्ज बुश। आप सोच सकते हैं, टेररिस्ट यूएसए का प्रेसिडेंट, सबसे पहला प्रेसिडेंट, और ये रोल मॉडल है बाकी सब प्रेसिडेंट के लिए। ऐसी मिसाल आप कई पेश कर सकते हैं। और जो लोग अंग्रेज जब अमेरिकन को टेररिस्ट कहती थी चंद साल पहले, आज उनके सबसे प्यारे दोस्त है। यानी अंग्रेज हुकूमत टेररिस्ट से दोस्ती रखती है। ऐसे कई मिसाल आप देखेंगे। हम जानते हैं कि पहले गोरे लोग साउथ अफ्रीका पर हुकूमत करते थे, उसे कहते थे वाइट अपार्थेड गवर्नमेंट, गोरे की हुकूमत। उस वक्त ये हुकूमत ने नेल्सन मंडेला को पकड़ के 25 साल से ज़्यादा रॉबिन आइलैंड में कैद रखा था, और कहती थी साउथ अफ्रीका का टेररिस्ट नंबर वन है नेल्सन मंडेला। जब साउथ अफ्रीका को फ्रीडम मिलता है, फौरन बाद ये टेररिस्ट नंबर वन को रिहा किया जाता है और उसको बनाया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ साउथ अफ्रीका। और चंद साल बाद यही शख्स नेल्सन मंडेला को अवार्ड मिलता है, नोबेल प्राइज फॉर पीस। आप सोच सकते हैं, टेररिस्ट नंबर वन को कुछ साल बाद मिलता है नोबेल प्राइज फॉर पीस। ऐसा नहीं कि वो पहले दहशतगर्द था और उसने कुछ बुरा काम किया और बाद में सुधर गया और इंसानियत के लिए अच्छा काम किया। वही काम के लिए जिसे उसे टेररिस्ट कहा जाता था, उसी काम के लिए उसको मिलता है चंद साल बाद नोबेल प्राइज फॉर पीस। ये सारा मीडिया का खेल है। मीडिया कैन मेक डे इनटू नाइट, ब्लैक इनटू व्हाइट, हीरो इनटू अ विलन, विलन इनटू अ हीरो। रात को दिन कर सकता है मीडिया, चोर को हीरो बना सकता है, अच्छे को बुरा बना सकता है, बुरे को अच्छा। कौन सा मीडिया पावर में है उस तरीके से उसको लकब दिया जाता है। तो इसीलिए जो भी आप लकब किसी से सुनते हैं उसे मान मत लो, तहकीक करो किस वजह से वो शख्स, वो इंसान जिद्दोजहद कर रहा है, किस वजह से वो इंसान लड़ रहा है। तो मेरी दरख्वास्त है सारे इंसानों से, सारे गैर मुसलमानों से, कि कम से कम आप ब्लाइंडली आंख बंद करके जो भी आपको सुनने में आता है उसे मान मत लो। कुरान मजीद में लिखा है सूरह हुजरात में, सूरह नंबर 49 आयत नंबर 6 में, जब भी कोई चीज़ आपके पास आती है, कोई भी कुछ कहता है, उसकी तहकीक करो
दूसरे को पहुंचाने के पहले। अगर ऐसे टेररिस्ट जो लोग इंसानियत के खिलाफ है, उनके दिल में अगर दहशत पैदा करने वाले लोग, हर इंसान अगर सही मुस्लिम टेररिस्ट, जिस तरीके से कुरान कहता है कि जो लोग इंसानियत के खिलाफ है उनके दिल में दहशत पैदा करो, अगर हर इंसान ऐसा इस्लामिक टेररिस्ट बन जाए तो जहमत दुनिया से मिट जाएंगी, सिर्फ रहमत रहेंगी, सिर्फ अमन रहेगा। मीडिया कहती है कि इस्लाम इज एन इनटॉलरेंट रिलीजन, इस्लाम एक मुतासिब मजहब है, मुतासिब इनटॉलरेंट, बर्दाश्त करने की कुव्वत नहीं है। इस मजहब को जो मानते हैं वो बर्दाश्त करने की उन लोगों में कुव्वत नहीं, इनटॉलरेंट मुतासिब लोग हैं। मैं कहता हूं इस्लाम इज इनटॉलरेंट टुवर्ड्स डिसऑनेस्टी, टुवर्ड्स क्राइम, टुवर्ड्स इनजस्टिस, इट इज इनटॉलरेंट टुवर्ड्स विक्टिमाइजेशन, टुवर्ड्स रेसिज्म। इस्लाम मुतासिब है, मुतासिब है डिसऑनेस्टी से, बेईमानी से, मुतासिब है रेसिज्म से, मुतासिब है क्राइम से। जो आज के माशरे, जो वेस्टर्न मीडिया है, जो वेस्टर्न माशरा है, मगरबी तहजीब जो समझती है अच्छा है और हम समझते हैं वो गलत है, बुरा है, उन चीज़ों से मुतासिब है हम। जो वो समझते हैं कि उनके लिए फ़ायदेमंद है, हम समझते हैं ये सोसाइटी के लिए, माशरे के लिए बुरी चीज़ है। मिसाल के तौर पे इस्लाम इंटॉलरेंट है, मुतासिब है ड्रग एडिक्शन से, मुतासिब है अल्कोहलिज्म से, मुतासिब है क्राइम से, मुतासिब है पोर्नोग्राफी से, प्रोस्टिट्यूशन से, एडल्ट्री से, फॉर्निकेशन से, जिना से। जो मगरबी तहजीब समझती है इंसानियत के लिए अच्छा है शराब पीना, ड्रग लेना, पोर्नोग्राफी, प्रोस्टिट्यूशन, जिना करना, जो मगरबी तहजीब समझती है अच्छा है, हम इन चीज़ों से मुतासिब है। इस्लाम इज इंटॉलरेंट टू द ईविल्स ऑफ सोसाइटी। अगर हर इंसान इस तरीके से इंटॉलरेंट रहेगा, इंशाल्लाह इंशाल्लाह इस दुनिया में अमन रहेगा। जो मीडिया कहती है कि इंसानियत के लिए मसला है, हालांकि ये इंसानियत के लिए हल है। अक्सर हम देखते हैं सारे मजहब अक्सर अच्छी बातें सिखलाते हैं, लेकिन इस्लाम अच्छी बातें सिखलाने के अलावा एक तरीका बताता है किस तरीके से इसको माशरे में अमल में ला सके। मिसाल के तौर पर हर मज़हब ये सिखलाता है कि चोरी करना गलत है। हिंदुइज्म कहता है चोरी करना गलत है, ईसाइत कहती है चोरी करना गलत है, इस्लाम भी कहता है चोरी करना गलत है, लेकिन इस्लाम में ये कहने के अलावा कि चोरी करना गलत है, हराम है, इस्लाम में एक तरीका बताया गया है किस तरीके से माशरे में चोरी को मिटाया जा सकता है। इस्लाम में एक सिस्टम है ज़कात का। हर अमीर शख्स जिसके पास 85 ग्राम सोने से ज़्यादा बचत है, उसके लिए फ़र्ज़ है कि हर कमरी साल वो 2.5% इस बचत का खैरात में दे, ज़कात में दे। अगर दुनिया का हर अमीर इंसान अपनी बचत का 2.5% खैरात करे, ज़कात में दे, गरीबी दुनिया से मिट जाएगी, कोई भी इंसान भूख के मारे नहीं मरेगा। इसके बाद इस्लाम सिखलाता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह मायदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 38 में, अगर कोई चोरी करता है चाहे वो मर्द हो या औरत, उसके हाथ को काट दो। गैर मुसलमान कहेंगे 21वीं सदी में हाथ काटना, इस्लाम एक बेदर्द मजहब है, बेरहम मजहब है। लोग समझते हैं कि सऊदी अरेबिया में जहाँ ये कानून लागू है कि चोर के हाथ काटना चाहिए,
इस्लामी कानून लागू है। गैर मुसलमान समझते अक्सर कि जब हम सऊदी अरेबिया जाएंगे हर दूसरे आदमी के हाथ कटे हुए होंगे। मैं सऊदी अरेबिया कई बार गया हूँ, मैंने अपने ज़िंदगी में एक भी आदमी को हाथ कटे हुए नहीं देखा। कुछ लोगों के हाथ कटते हैं चोरी करने के बाद, लेकिन इतना आम नहीं जितना गैर मुसलमान समझते हैं कि हर दूसरे आदमी के हाथ कटे होंगे। ये कानून इतना सख्त है कि चोर लाख बार सोचेगा चोरी करने के पहले, तो हाथ काटने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। कानून इतना सख्त है कि चोर लाख बार सोचेगा अगर मैं चोरी किया और पकड़ा जाऊंगा तो हाथ काटे जाएंगे। बाकी लॉ के अंदर, बाकी कोर्ट के अंदर क्या, जज को अब ब्राइब दो, घुस दो, रिश्वत दो, लॉयर को रखो, अक्सर छूट जाएंगे। इस्लाम में अगर पकड़े जाएंगे, साबित किया जाएगा, हाथ काटे जाएंगे, चाहे वो अमीर इंसान हो या गरीब इंसान, सजा एक ही है। हम समझते हैं कि यूएसए इज द मोस्ट एडवांस्ड कंट्री इन द वर्ल्ड, सबसे तरक्की याफ्ता, तालीम याफ्ता मुल्क हम समझते हैं यूएसए को। आप शायद ये नहीं जानते, यूएसए एक ऐसा मुल्क है जहां सबसे ज़्यादा चोरी होती है। अगर आप फहरिस्त देखेंगे वो ममालिक की जहां सबसे ज़्यादा चोरी होती है, इनमें से एक है और ऊंचे नंबर पे आता है यूएसए। मैं ये पूछना चाहता हूं, अगर हम इस्लामी कानून, इस्लामी शरीयत यूएसए में लागू करेंगे कि हर इंसान जो अमीर है 2.5% अपनी बचत का गरीबों में बांटे, उसके बाद कोई भी शख्स यूएसए में चोरी करता है चाहे आदमी औरत हो, उसके हाथ काटना चाहिए। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि चोरी की तादाद यूएसए में बढ़ेंगी, वहीं के वहीं रहेंगी या घट जाएंगी? बढ़ेंगी, वहीं के वहीं रहेंगी या घटेंगी? घटेंगी। आप इस्लामी कानून शरीयत को कोई भी देश में लागू करें, चाहे वो यूएसए हो, कनाडा हो, इंग्लैंड हो, ऑस्ट्रेलिया हो, सऊदी अरेबिया हो, इंडिया हो, सिंगापुर हो, दुनिया के कोई भी मुल्क में आप शरीयत को लागू करेंगे, फौरन आपको रिजल्ट मिलेगा, फौरन। तो इस्लाम अच्छे बातें सिखाने के अलावा एक तरीका बताता है किस तरीके से ये अच्छी बात को माशरे में आम किया जाए और अमल में ले आ सके। मैं और एक मिसाल आपके सामने रखता हूँ। अक्सर सब मज़हब में सिखाया जाता है कि औरतों को छेड़ना नहीं चाहिए, औरतों का बलात्कार नहीं करना चाहिए, जिना बिल जब नहीं करना चाहिए। हिंदुज़्म में सिखाया जाता है, ईसाइत में सिखाया जाता है, इस्लाम में भी। लेकिन इस्लाम में इसके अलावा सिर्फ ये नहीं कहा जाता है कि औरतों को छेड़ो मत, उनका बलात्कार, जनाब जबर मत करो, लेकिन ये भी दिखलाया जाता है किस तरीके से माशरे में ऐसा माहौल पैदा किया जाए कि कोई भी शख्स कोई भी औरत को नहीं छेड़ेगा। बलात्कार करने की बात तो दूर है, छेड़ेगा ही नहीं। इस्लाम में हिजाब है। अक्सर लोग औरतों के हिजाब के बारे में जिक्र करते हैं, लेकिन अल्लाह सुबहाना व ताला कुरान मजीद में पहले मर्दों के हिजाब के बारे में कहते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह नूर में, सूरह नंबर 24 आयत नंबर 30 में, कह दो मोमिन मर्दों से कि अपनी निगाह नीचे करें। जब भी कोई आदमी कोई औरत को देखता है और बुरे ख्याल आते हैं, कुरान मजीद में भी लिखा है फौरन अपनी नज़र को नीचे करना चाहिए। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं औरतों के हिजाब के बारे में, सूरह नूर सूरह नंबर 24 आयत नंबर 31 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कह दो मोमिनात से, मोमिन औरतों से, कि अपनी नज़र नीचे करें और अपने चादर को सीने पे ढाके और अपनी जीनत की नुमाइश न करे, सिर्फ जो आम तौर पे जाहिर है उसके अलावा अपनी जीनत को छुपाए। सिर्फ महरम के सामने इजाज़त है के शोहर, लड़के, वालिद वगैरह।
इस्लाम में जब हम कुरान और सही हदीस पढ़ते हैं, हिजाब के 6 नुकात हैं। सबसे पहले नुक्ता है सतर, मर्द के लिए नाफ से लेके घुटने तक एक्सटेंट, औरतों के लिए सारा जिस्म छुपा होना चाहिए, सिर्फ चेहरा और हाथ कलाई तक खुला रह सकता है। बाकी 5 नुकात मर्द और औरत में यकसा है। दूसरा नुक्ता, कपड़े इतने महीन नहीं होना चाहिए, इतने पतले नहीं होना चाहिए जिसके थ्रू आप देख सकें। तीसरा नुक्ता, कपड़े इतने चुस्त नहीं होना चाहिए कि इंसान का ढांचा दिखे। चौथा नुक्ता, कपड़े इतने भड़कीले नहीं होना चाहिए कि दूसरा जिन्स उससे मुतासिर हो जाए, अट्रैक्ट द ऑपोजिट सेक्स। पांचवा नुक्ता, कपड़े दूसरे जिन्स के नहीं पहनना चाहिए। और छठा नुक्ता, दूसरे मज़हब की निशानी वाले कपड़े मत पहनिए। ये 6 नुकात है। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अहज़ाब में, सूरह नंबर 33 आयत नंबर 59 में, ए नबी, कह दो अपने बीवियों से, अपने बेटियों से और मोमिनात से, मोमिन औरतों से, जब भी वो बाहर जाए तो जिलबाब ओढ़े, अपनी चादर को अपने जिस्म पे ओढ़ ले, ताकि लोग उन्हें पहचान सके और कोई भी उन्हें नहीं छेड़े। कुरान में हिजाब क्यों किया जाता है लिखा है, ताकि लोग उन्हें पहचान सके और कोई भी शख्स उन्हें नहीं छेड़े। मिसाल के तौर पे, अगर दो जुड़वा बहन जो बहुत खूबसूरत है, जैसा खूबसूरत है, अगर हैदराबाद के सड़क पे चल रही है, दोनों बहन हैदराबाद के सड़क पे चल रही है, दोनों खूबसूरत है, जैसा खूबसूरत है, जुड़वा बहन है, एक बहन पहनी हुई है इस्लामिक लिबास, इस्लामी लिबास, सारा जिस्म ढका हुआ है, सिर्फ चेहरा और हाथ कलाई तक खुले हैं, दूसरी बहन मगरबी लिबास पहनी हुई है, मिनी स्कर्ट्स और शॉर्ट्स, और दोनों बहन चल रहे हैं हैदराबाद की सड़क पर। कोने पे एक लफंगा खड़ा है लड़की को छेड़ने के लिए। मैं पूछना चाहता हूँ, वो किसको छेड़ेगा, वो बहन जो इस्लामी लिबास में है या वो बहन जो मगरबी लिबास में है, मिनी स्कर्ट्स और शॉर्ट्स, किसको छेड़ेगा, किसको छेड़ेगा, वो बहन जो मगरबी लिबास पहनी हुई है, मिनी स्कर्ट्स और शॉर्ट्स। कुरान में अल्लाह ताला सही फरमाते हैं कि हिजाब करो ताकि लोग आपको पहचान सके और कोई भी आपको नहीं छेड़े। और इसके बाद इस्लाम की शरीयत ये कहती है, अगर कोई शख्स किसी औरत का बलात्कार करता है, उसके लिए है सजाए मौत। गैर मुसलमान कहेंगे सजाए मौत, 21वीं सदी में कितना बेदर्द मज़हब है इस्लाम, कितना बेरहम मज़हब है इस्लाम। लेकिन जब मैं सवाल गैर मुसलमानों से पूछता हूँ और हज़ारों गैर मुसलमानों से पूछा हूँ कि मिसाल के तौर पे अगर अल्लाह ना करे, खुदा ना करे, कोई आपकी माँ का बलात्कार करता है और वो बलात्कार करने वाले को मैं आपके सामने ले आता हूँ और आपको जज बनाता हूँ, आप क्या सजा देंगे उसे? 100% गैर मुसलमानों ने कहा कि मैं उसे सजाए मौत दूंगा। कुछ गैर मुसलमानों ने कहा मैं उसे तड़पा तड़पा के मारूंगा। तो कौन आपकी वालदा का बलात्कार करता है, जिना बिल जब करता है, आप कहते हैं कि सजाए मौत? किसी और के वालदा का बलात्कार कोई करता है, आप कहते सजाए मौत गलत है? वाई दी डबल स्टैंडर्ड्स, दो तरफा क्यों? और USA हम समझते हैं कि सबसे तालीम याफ्ता मुल्क है, तरक्की याफ्ता मुल्क है। आप शायद ये नहीं जानते कि इस मुल्क USA में सबसे ज़्यादा बलात्कार होते हैं। अगर आप फहरिस्त देखेंगे वो ममालिक की जिसमें सबसे ज़्यादा बलात्कार ज़िना बिल जब्र होता है, ऊंचे नंबर पे आता है USA। 1991 स्टैटिस्टिक्स FBI के रिपोर्ट के मुताबिक 1990 में हर साल, उस पूरे साल में
एवरेज हर रोज 1756 बलात्कार हुए यूएसए में। 1990 में एफबीआई स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक हर रोज यूएसए में 1756 बलात्कार हुए। 1996 स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक, यूएस डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के मुताबिक, हर रोज 1996 में 2713 बलात्कार हुए, जिना बिल जब्र हुए। 1990 में 1756, 1996 में 2713। हो सकता है 6 साल में अमेरिकन और निडर हो गए, इसलिए तादाद बढ़ गई। 1996 स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक हर 32 सेकंड में एक बलात्कार हुआ यूएसए में, हर 32 सेकंड्स। हम यहाँ तकरीबन 2 से 3 घंटे है इधर, इस 2 घंटे में 200 से ज्यादा बलात्कार यूएसए में हो चुके होंगे। जब से हम यहाँ हैं, जमा हुए हैं 2 घंटे से, 200 से ज्यादा बलात्कार यूएसए में हो चुके होंगे। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, अगर हम इस्लामिक शरीयत, इस्लामिक कानून यूएसए में लागू करते हैं, कोई भी आदमी कोई औरत को देखता है और गलत ख्यालात आते हैं, उसे नज़र नीचे करनी चाहिए। उसके बाद औरतें इस्लामिक लिबास पहने, सारा बदन ढका हुआ होना चाहिए, सिर्फ चेहरा और हाथ कलाई तक दिख सकता है। इसके बाद अगर कोई आदमी औरत का बलात्कार करता है, जिना बिल जब्र करता है, उसके लिए सजाए मौत। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि बलात्कार की तादाद जैसे में बढ़ेंगी, वहीं के वहीं रहेंगी या घटेंगी? घटेंगी, इट्स अ प्रैक्टिकल लॉ। आप जहाँ भी इस्लामी कानून लागू करेंगे, इस्लामिक शरीयत लागू करेंगे, चाहे वो यूएसए में हो, कनाडा में हो, यूके में हो, हिंदुस्तान में हो, सऊदी अरेबिया में हो, सिंगापुर में हो, जहाँ भी आप लागू करेंगे, फौरन आपको रिजल्ट्स मिलेगा, फौरन उस देश में रहमत हो जाएगी। और चंद साल पहले जब एलके अडवाणी इस मुल्क के होम मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा था कि बलात्कार करने वालों को इस देश में सजाए मौत होना चाहिए, उन्होंने कहा था। और मैं इसके लिए उनको मुबारकबाद देता हूं। बाकी बातें एलके अडवाणी की मैं नहीं मानूं, लेकिन यह बात को जरूर मानता हूं कि उस टाइम जब वो होम मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा था कि हिंदुस्तान में भी जो भी इंसान, जो भी शख्स कोई औरत का बलात्कार करता है, उसको मिलना चाहिए सजाए मौत। हो सकता है कि अगले होम मिनिस्टर ये कहेंगे कि औरतें इस्लामिक लिबास में होना चाहिए, इंशाल्लाह, हो सकता है। जो सही है हमें उसे मानना चाहिए। आज की मीडिया कहती है कि इस्लाम औरतों को जलील करता है, औरतों की हुकूक नहीं है इस मजहब इस्लाम में। जब हम वेस्टर्न मीडिया देखते हैं, हमें पता लगता है द वेस्टर्न टॉक ऑफ वुमेन्स लिबरलाइजेशन, द वेस्टर्न टॉक ऑफ वुमेन्स लिबरलाइजेशन इज नथिंग बट अ डिस्गाइज्ड फॉर्म ऑफ एक्सप्लॉयटेशन ऑफ अ बॉडी, डिप्राइवेशन ऑफ ऑनर एंड डिग्रेडेशन ऑफ अ सोल। ये मगरबी नारा आज़ादी निस्वा का हकीकत में औरत को जलील करता है, उसकी इज्जत को लूटता है, आबरू को लूटता है। द वेस्टर्न सोसाइटी क्लेमिंग टू अपलिफ्ट द वुमेन हैज एक्चुअली डिग्रेडेड हर टू अ स्टेटस ऑफ कॉन्क्यूबाइंस, मिस्ट्रेसेस एंड सोसाइटी बटरफ्लाइज विच आर हिडन बिहाइंड द कलरफुल स्क्रीन ऑफ आर्ट एंड कल्चर। ये मगरबी तहजीब जब कहती है कि हम औरतों के दर्जे को बुलंद करते हैं, हकीकत में वो औरतों को तवायफ बनाते हैं, रखेल बनाते हैं, बाजार की जीनत बनाते हैं, आर्ट और कल्चर के रंगीन पर्दे के पीछे। आर्ट और कल्चर के नाम पे वो कहते हैं कि हम औरतों को आज़ादी दे रहे, हकीकत में वो उन्हें जलील करते हैं। और हम देखते हैं वुमेन्स लिबरलाइजेशन के नाम पे ये वेस्टर्नर्स क्या कर रहे हैं। आप देखेंगे अक्सर एडवर्टीजमेंट में आपको औरतें मिलेंगी,
जो चीज औरतें इस्तेमाल नहीं करती उसमें भी औरतें मौजूद है। मिसाल के तौर पे आप अगर मोटरसाइकिल की एड देखेंगे, कितने खवातीन, कितने औरतें दुनिया में मोटरसाइकिल चलाती है, कितने, फिर भी मोटरसाइकिल की एड में आप औरतों को देखेंगे। एक बहुत फेमस एड थी, मुझे किसने कहा था, BMW मोटर गाड़ी की, एक गाड़ी है BMW जो नौजवानों में बहुत फेमस है, बहुत मशहूर है। आमतौर पे मर्सिडीज को माना जाता है बहुत अच्छी गाड़ी, लेकिन नौजवानों में BMW, वो और तेज है, उसका पिकअप अच्छा है, तो नौजवान पसंद करते हैं BMW गाड़ी, और तेज और पिकअप, वेरी फास्ट कार। तो मुझे किसने कहा था, एक मशहूर एडवर्टीजमेंट थी BMW की, उस BMW के आगे उस एडवर्टीजमेंट में एक औरत है बिकनी में, उसके बदन पे बहुत कम लिबास था बिकनी में, और वो एड में लिखा था, वो गाड़ी के आगे खड़ी थी वो औरत बिकनी में, और एडवर्टीजमेंट में लिखा था टेस्ट ड्राइव हर नाउ, उसे घुमाओ और देखो अभी, किसको, लड़की को या गाड़ी को। ये मगरबी तहजीब उनके माओ को बेचती है, उनके बेटियों को बेचती है, उनके बहनों को बेचती है। हम इसको बिल्कुल गलत कहते हैं, हम नहीं चाहते कि हमारे माँ, हमारे बहन, हमारी बेटियाँ बाजार की जीनत बने। वो लिबरलाइजेशन के नाम पे, तरक्की के नाम पे अपने खातून, अपने औरतों को बेच रही है। और हम देखते हैं कि जितना भी मीडिया इस्लाम को बदनाम कर रही है, उतना ही इस्लाम फैल रहा है। आज सबसे ज्यादा फैलने वाला मजहब सारी दुनिया में नंबर 1 इस्लाम, USA में सबसे ज्यादा फैलने वाला मजहब इस्लाम, यूरोप में सबसे ज्यादा फैलने वाला मजहब इस्लाम। और जो लोग, जो गैर मुसलमान इस्लाम कबूल करते हैं, उनमें से 2/3 हिस्सा औरतें हैं, 2/3 ऑफ देम आर वुमेन। अगर इस्लाम औरतों को जलील करता है तो औरतें इस्लाम कबूल क्यों करते हैं? ये अमेरिकन औरतें इस्लाम को क्यों कबूल कर रही है? ये यूरोपियन औरतें इस्लाम को क्यों कबूल कर रही है? क्योंकि वो जानते हैं कि औरतों के मसाइल का हल इस्लाम है, वो जानते हैं कि औरतों के लिए रहमत है इस्लाम। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अल इमरान में, सूरह नंबर 3 आयत नंबर 54 में, मकरु मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकरीन, उन लोगों ने प्लान किया, साजिश की, अल्लाह ने भी प्लान किया, और सबसे बेहतरीन प्लानर अल्लाह है। जितना वो इस्लाम को दबाने की कोशिश कर रहे हैं, उतना ही इस्लाम तेजी से फैल रहा है। और खुसूसन मीडिया 11 सितंबर 2001 के बाद जो तेजी से इस्लाम को बदनाम कर रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, उतनी ही तेजी से इस्लाम फैल रहा है। 11 सितंबर 2001 के बाद 10 महीने में 34,000 अमेरिकनों ने इस्लाम कबूल किया। 11 सितंबर 2001 के बाद 9 महीने में 22,000 यूरोपियन लोगों ने इस्लाम कबूल किया। जितना भी वो इस्लाम को दबाने की कोशिश कर रहे हैं, उतना ही इस्लाम फैल रहा है। इसीलिए मैं कहता हूँ, इस्लाम इंसानियत के लिए रहमत है, जहमत नहीं। जब मीडिया कहती है कि इंसानियत के लिए इस्लाम एक मसला है, हालांकि इंसानियत के मसाइल का हल है इस्लाम। मैं तकरीर को ख़त्म करना चाहता हूँ अल्लाह सुबहाना व ताला के आयत से, सूरह इसरा में, सूरह नंबर 17 आयत नंबर 81 में अल्लाह सुबहाना व ताला फरमाते, वकुल जाल हक वज़ाकल बातिल इन लबातिल कान ज़हूका, कह दो हक आ चुका है और बातिल ख़त्म हो गया है, और बातिल को ख़त्म होना ही था,
واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. جزاك الله ڈاکٹر ذاکر نائک. ہم آپ کی مشہور کن تقریر سن رہے تھے جو حقائق منطقی دلائل پر مبنی تھی اور دعوتی پس منظر میں دشمنان اسلام کا منہ توڑ جواب دے رہی تھی. اب اس اجلاس کا دوسرا حصہ جو ہے وہ ہے سوال و جواب کا. اس سوال و جواب کے سیشن کو دلچسپ اور باقاعدگی سے چلانے کے لیے ہم نے کچھ قواعد و ضوابط رکھے ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ آپ کا سوال آج کے موضوع سے منسلک ہو. میری والنٹیئرز حضرات سے گزارش ہے کہ سوالات کرنے والے حضرات میں ہمارے غیر مسلم بھائیوں اور بہنوں کو پہلے ترجیح دی جائے. ساتھ ہی جو سوال کرے وہ اپنا نام اور اپنا پروفیشن بتلائے. سوال براہ راست کرے کسی تمہیدی موضوع کے ساتھ. لمبی تقریر کرتے ہوئے سوال نہ کریں, وقت کم ہے, اختصار سے کام لیں. ہر سوال کے جواب ملنے پر دوبارہ اس پر سوال کرنے کی کوشش نہ کریں. اگر آپ دوبارہ سوال کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو دوبارہ سوال کرنے کے لیے قطار میں جانا ہوگا. سوال و جواب کے سیشن کو ہم اس ترتیب سے شروع کر رہے ہیں کہ یہاں میرے بائیں ہاتھ پر ایک مائک ہے جس پر آپ آ کر سوال کر سکتے ہیں. ایک بیچ میں ہے مائک جہاں سے ایک سوال ہمارے بھائی کر سکتے ہیں, اور ایک مائک خواتین کے شعبے میں رکھا گیا ہے جہاں سے بہنیں سوال کر سکتی ہیں. جو حضرات سوالات کرنا چاہتے ہیں وہ مائک پر آ کر قطار میں کھڑے رہ سکتے ہیں اور قطار لگانے کے بعد سوال کر سکتے ہیں. دوسری بات, ڈاکٹر صاحب کا یہ خیال ہے کہ گو یہ سوال و جواب کا سیشن موضوع سے متعلق ہوگا مگر یہ رعایت غیر مسلم بھائیوں اور بہنوں کے لیے ہیں کہ وہ اس موضوع سے ہٹ کر بھی سوال کر سکتے ہیں. اب ہم شروع کرتے ہیں سوال و جواب کا سیشن. پہلا سوال یہاں سے ہوگا میرے بائیں طرف جو مائک ہے اس پر, پھر بیچ سے, اور پھر خواتین کے شعبے سے, اور اسی ترتیب سے سوال و جواب کا سیشن چلے گا انشاءاللہ. کوئی نان مسلم بھائی ہمارے اگر ہوں تو یہاں مائک پر تشریف لائیں اور سوال کریں. السلام علیکم ذاکر بھائی. آپ غیر مسلم ہیں؟ جی میں ریورٹ ہوں. اسلام ریورٹ ہیں؟ جی الحمدللہ. اچھا, واقعی اسلام انسانیت کے لیے رحمت ہے, اور میں اپنے سبھی بھائیوں کو سلام بولتا ہوں یہاں پہ, اور ذاکر بھائی کو بھی السلام علیکم اور آپ سب کو سلام. میرا سوال ہے ذاکر بھائی, جیسے آپ نے کہا کہ میڈیا اسلام کو دبا رہا ہے, بالکل صحیح بات ہے, تو آپ سارے مسلمان بھائیوں کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ ہم سب مل کے اس کو کیسے کنڈیشنز کو سولیوشن اچھا کریں؟ میری بھی اردو تھوڑی کمزور ہے تو میں انگلش میں بول رہا ہوں, تو آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں باقی سارے مسلم برادرز کو؟ بھائی صاحب نے سوال پوچھا ہے کہ جب میڈیا اسلام کے بارے میں غلط فہمی پھیلا رہا ہے, اسلام کو بدنام کر رہا ہے, تو ہم مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے؟ جیسے میں تقریر میں کہہ رہا تھا کہ ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے, اکثر ہم گھبرا جاتے ہیں, وی بیکم اپولوجیٹک. ہمیں بازی کو پلٹنا چاہیے, وی شوڈ ٹرن دی ٹیبلز اوور, اور میڈیا میں صحیح اسلام کی تعلیمات پیش کرنا چاہیے. افسوس کی بات ہے کہ ہم مسلمان میڈیا سے بہت دور ہیں. جو بھی میڈیا ہمارے پاس ہے وہ صرف مسلمان اسے پڑھتے یا سنتے ہیں. ہمیں میڈیا کے میدان میں آنا چاہیے. ہم دیکھیں گے کہ مسلمانوں کا جو میڈیا ہے اکثر ہندوستان میں اردو میڈیا ہے. اردو صرف مسلمان پڑھتے, کتنے غیر مسلمان پڑھتے, چاہے وہ بمبئی میں ہو, کلکتہ میں ہو, یا حیدرآباد میں ہو. جو میڈیا پہ ہم پاپولر ہے وہ اردو میڈیا ہے جو صرف مسلمان پڑھتے. اکثر چند اسمال پرسنٹیج غیر مسلمان پڑھتے ہیں.
उसी तरीके से जो भी हमारा मीडिया है, रेडियो ब्रॉडकास्ट स्टेशन हो या टेलीविजन चैनल हो, हम देखेंगे मिडल ईस्ट में अरबिक है। अरबी सिर्फ मुसलमान देखते हैं और पढ़ते हैं। हमारे पास इंटरनेशनल लैंग्वेज के चैनल होना चाहिए, मैगजीन्स होना चाहिए, न्यूज़पेपर होना चाहिए। आज इंटरनेशनल लैंग्वेज है अंग्रेज़ी। कितने अंग्रेज़ी इंटरनेशनल न्यूज़पेपर्स हमारे पास है? एक भी नहीं। जो भी अंग्रेज़ी इंटरनेशनल मीडिया है, न्यूज़वीक, टाइम मैगजीन, सब गैर मुस्लिम के। हमारे पास एक भी है? कितने रेडियो स्टेशन है? बीबीसी, सीएनएन, इंटरनेशनल सैटेलाइट चैनल्स, बीबीसी, सीएनएन, मुस्लिम्स के कितने? हमें इस मीडिया के ज़रिए इस्लाम को फैलाना चाहिए और लोगों की गलतफहमी को दूर करना चाहिए। एक तरीका है तकरीर देके, दूसरा तरीका है न्यूज़पेपर्स, मैगजीन्स, रेडियो ब्रॉडकास्ट स्टेशंस, टेलीविजन सैटेलाइट चैनल। हमारे पास एक भी अंग्रेज़ी इंटरनेशनल सैटेलाइट चैनल नहीं है। हम बहुत छोटे, ये मेरी सोच थी 10 साल पहले, हमारे पास जो फैसिलिटीज़ थी वो बहुत कम थी। लेकिन जो भी अल्लाह ताला ने आपको दिया है उसके साथ बिस्मिल्लाह करो, शुरू करो, अल्लाह सुभाना व ताला आपके रास्ते खोलेगा। 8-9 साल पहले हमने प्रोग्राम्स बनाना शुरू किए अंग्रेज़ी और उर्दू में, इंटरनेशनल सैटेलाइट चैनल के लिए, उर्दू में कम तादाद में, अक्सर अंग्रेज़ी में, और इसको फ्री बांटा मुख्तलिफ चैनलों में, मुस्लिम और गैर मुस्लिम चैनलों में भी फ्री, वेरियस सैटेलाइट चैनल्स। हर रोज़ हिंदुस्तान में आज ETC पे, ETV पे हर रोज़ आधा घंटा हमारे प्रोग्राम आ रहे हैं, तकरीबन 3-4-5-6 साल से फ्री में। इस तरीके से हमने शुरुआत की। चंद महीने पहले जनवरी में हमने एक चैनल लॉन्च किया, इसका नाम है Peace TV। ये खुसूसन अंग्रेज़ी चैनल है, चंद घंटे उर्दू में भी इसके प्रोग्राम्स आते हैं। ये सैटेलाइट चैनल Peace TV अल्हम्दुलिल्लाह आज की तारीख में सारे ममालिक एशिया में आ रहा है, यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में, अफ्रीका में और मिडल ईस्ट में। चंद महीनों में इंशाअल्लाह अमेरिका भी कवर कर लेंगे और इंशाअल्लाह एक साल के अंदर सारी दुनिया में इंशाअल्लाह आपको दिखेगा ये चैनल Peace TV। फ्री टू एयर चैनल है, अक्सर अंग्रेज़ी में है, क्योंकि जब मेरे प्रोग्राम बाकी चैनलों पर आते हैं कई नॉन मुस्लिम देखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह और इससे फ़ायदा उठाते हैं, और ये प्रोग्राम देखने के बाद कई उनके गलत फहमियाँ इस्लाम के बारे में दूर होती है। तो ऐसे और कई चैनल होना चाहिए, कई प्रोग्राम होना चाहिए। लेकिन जब भी हम कोई चीज़ करते हैं हमें एक स्टैंडर्ड की करना चाहिए। वी मुस्लिम शुड बिलीव इन क्वालिटी। अक्सर हम जब इस्लाम का काम करते हैं तो उसे क्वालिटी से नहीं करते। हमें जो भी चीज़ करना चाहिए भले छोटा कीजिए, लेकिन क्वालिटी से कीजिए, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से कीजिए, और इंशाल्लाह हम देखेंगे आज की तारीख में जो इस्लाम फैल रहा है वो हमारे वजह से नहीं, वो अल्लाह ताला है। अल्लाह ताला की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह दीन फैल रहा है। हम मुसलमान हमारा काम, दावती काम सही तरीके से नहीं कर रहे, हमें खुश होने की ज़रूरत नहीं। अल्लाह ताला फरमाता है कि हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि वो दावत दे गैर मुसलमानों को और गलतफहमी दूर करे। ये ज़रिया है निजात का, और मीडिया ऐसा ज़रिया है जिससे हम लाखों करोड़ों लोगों तक पहुंच सकते हैं। होप डांस इज़ अ क्वेश्चन। दूसरा सवाल सामने के माइक से किया जाए। हमारे रजाकारों से गुजारिश करूंगा कि वो कोशिश करें कि जो सवाल करने वाले भाई आए वो पहले नॉन मुस्लिम हो। मेरा नाम राजकुमार है जी। मैं एक छोटा सा व्यापार करता हूँ। मैंने कई बार कुरान पढ़ी है तो उसमें जिस आयत का आपने जिक्र किया है उसमें आपने आधी आयत जिक्र किया है, अल-तौबा की 5वीं आयत, जिसमें लिखा है कि जो गैर मुसलमान को मारो साथ में घात लगा मारो, और जब तक वो नमाज कायम करें, जकात दें, तब उनको छोड़ दो, अर्थात मुसलमान बन जाएं तब छोड़ दो। और दूसरी बात ये थी कि 6551 की नंबर उसमें है, इसमें लिखा है कि ऐ मुसलमानों, तुम ईसाइयों यहूदियों को अपना दोस्त मत बनाओ, अगर जो दोस्त बनाएगा वो उनमें से हो जाएगा। ये बात इंसानियत के खिलाफ मैं महसूस करता हूँ। भाई साहब ने सवाल किया कि मैंने जो आयत
कोट की सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 5 की वो आधी आयत कोट की, उसमें लिखा हुआ है कि उन्हें जब छोड़ दो जब वो नमाज कायम करे और ज़कात दे। ये भी जो भाई साहब कह रहे, पूरी आयत का मैं हवाला देता हूँ। अगर आप पूरी आयत पढ़ेंगे तो आपको सही पस मंज़र मिलेगा। जैसे मैंने कहा था मेरी तकरीर में, हवाला तो दिया, आयत नंबर 5 में लिखा है सूरह तौबा सूरह नंबर 9 में कि अल्लाह सुबहाना व ताला मुशरिकीन मक्का को 4 महीने का वक्त देते सुधरने का, वरना ऐलान जंग। और जंग के मैदान में लिखा हुआ है कि जहाँ भी आप मुशरिकों को पाएंगे उनका कत्ल करो। वेट फॉर देम इन एवरी स्ट्रेटजम ऑफ वॉर, उनका इंतज़ार करो और मैदान जंग में उनका कत्ल करो। लेकिन अगर वो रिपेंट करे, मतलब माफ़ी मांगे, कई वजह है, अगर वो माफ़ी मांगे, नमाज पढ़े और ज़कात दे तो छोड़ सकते हैं, मतलब वो इस्लाम को कबूल करे, या वो सिर्फ अमन चाहते हैं, तो कई ऑप्शंस दिए गए हैं। एक ऑप्शन है कि अगर वो रिपेंट करे, माफ़ी मांगे, इस्लाम को कबूल करे तो भी छोड़ दीजिए, या वो अमन चाहते हैं और इस्लाम कबूल नहीं भी करे तो भी छोड़ दो। आगे आयत में लिखा, आयत नंबर 6 में, आयत नंबर 6 भी उसके साथ है ना, कि अगर वो अमन चाहते हैं तो उनको हिफाजत से ऐसी जगह पर ले जाओ जाके वो महफूज है। तो बहुत से ऑप्शंस दिए गए हैं। लेकिन अगर वो आपसे झगड़ा करना चाहते हैं मैदान जंग में तो उनका कत्ल करो। अगर झगड़ा करना चाहते हैं तो कत्ल करो, अगर झगड़ा करना नहीं चाहते हैं, बोलते अमन चाहते तो छोड़ दो, अगर वो माफ़ी मांगते इस्लाम कबूल करते फिर भी छोड़ दो, तो कई ऑप्शन दिए गए हैं। ये कहना गलत है कि वो इस्लाम कबूल करे तो ही छोड़ो। कई आयतें आपको कॉन्टेक्स्ट में पढ़ना चाहिए। फिर से आप सिर्फ एक पार्ट ऑफ द वर्स निकालेंगे और कोट करेंगे, लोग को फिर से गलत फहमी होती है। तो ये सही जवाब है कि बहुत से ऑप्शन दिए गए हैं। और कई जगह सूरह अनफाल में भी लिखा है कि अगर वो अमन चाहते तो अमन बेहतर है। उसमें ये नहीं लिखा है कि इस्लाम कबूल करना उनके लिए ज़रूरी है, कर सकते हैं अगर वो इस्लाम को पसंद करते हैं। कुरान में लिखा है सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 256 में, 256, ला इकराह फिद्दीन, इस्लाम में ज़बरदस्ती नहीं है, देयर इज़ नो कंपल्शन रिलीजन, ट्रुथ स्टैंड आउट क्लियर फ्रॉम एरर, हक बातिल से अलग है, हक ट्रुथ इज क्लियर फ्रॉम एरर, जो हक की बात है वो गलत बात से अलहदा है। हमें हक पेश करना चाहिए, अगर वो कबूल करे तो अच्छी बात है, नहीं कबूल करे तो भी कोई बात नहीं। और कई ऐसे आयतें कुरान की, सूरह काफिरून भी है सूरह नंबर 109, जिसमें लिखा गया है कि कह दो काफिरों से जो लोग इस्लाम को झुठलाते हैं, हम वो चीज़ की इबादत नहीं करेंगे जो आप करते हैं या जो आप चाहते हैं, ना आप उनकी इबादत करते हैं जिसको हम मानते हैं, ना हम आप जिसे कहते हैं उसकी इबादत करेंगे, ना आप करेंगे हम जिसे कहते हैं। लकुम दीनुकुम वलियद्दीन, आपके लिए आपका दीन, हमारे लिए हमारा दीन। तो हमारा फ़र्ज है कि सच्चाई लोगों तक पहुंचाओ, पहुंचाने के बाद अगर वो मानते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छी बात है, नहीं मानते तो भी अल्हम्दुलिल्लाह, तो भी कोई बात नहीं, हमको सवाब मिलेगा, हमें हक बात करने का सवाब मिलेगा चाहे वो माने या ना माने। तो हमारा फ़र्ज है कि अच्छी बातें करें चाहे इंसान माने या ना माने। तो ये कई आयतों में आप पढ़ेंगे और पस मंज़र में देखते हैं, कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं, तो ये लिखा है। आप कुछ सेकंड क्वेश्चन पूछे थे, आपने कुछ और भी सवाल पूछे थे, आप जरा 6551 नंबर जी, 6551 आयत नंबर दिया था उसका आपने जिक्र नहीं किया, 6551 जिसमें लिखा हुआ है कि ऐ ईमान लाने वालों, तुम ईसाइयों या यहूदियों को अपना दोस्त मत बनाओ। भाई साहब ने सवाल, ये आयत सीमित है या असीमित है? क्या ईसाइयों और यहूदियों को अपना दोस्त मत बनाओ, ये कौन सी आयत 6551? लेकिन कुरान में लिखा हुआ है सूरह अल इमरान में सूरह नंबर 3 में, दो जगह लिखा है कि ये जो तर्जुमा कर रहे कि यहूद और ईसाई को अपना दोस्त मत बनाओ, ये तर्जुमा सही नहीं है। सही तर्जुमा है कि डू नॉट मेक क्रिश्चियंस एंड जूज योर प्रोटेक्टर्स इन प्रेफरेंस टू बिलीवर। अगर आपके पास चॉइस है ईमान वालों के साथ और क्रिश्चियन और यहूद के साथ फॉर प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन के लिए,
जो लव्स तर्जुमा है दोस्त फ्रेंड इज नॉट अ करेक्ट ट्रांसलेशन इट शुड बी डू नॉट अप्रोच देम फॉर प्रोटेक्शन मतलब अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए बनिस्बत मोमिन मुसलमान के बदले यहूद और क्रिश्चियन की तरफ मत जाओ ये लिखा है उसका मतलब ये नहीं कि उनसे दोस्ती मत रखो क्योंकि कई जगह कुरान में और आयते आते मिसाल के तौर पे कुरान मजीद में सूरह मुमतहिना सूरह नंबर 60 आयत नंबर 8 में लिखा है कि अल्लाह फॉरबिड्स यू नॉट फ्रॉम बीइंग जस्ट टुवर्ड्स दोस काफिर दोस नॉन मुस्लिम्स हु डू नॉट फाइट योर फेथ नॉट ड्राइव यू आउट ऑफ योर होम अल्लाह सुबहाना व ताला आपको जस्ट रहने से मना नहीं करता उन गैर मुसलमानों के साथ जो आपके मजहब के खिलाफ लड़ते नहीं और आपको अपने घर के बाहर निकालते नहीं और उसके आगे लिखा है लेकिन जो गैर मुस्लिम जो काफिर आपको आपके मजहब के लिए लड़ते हैं आपको अपने घर से निकालते हैं तो उनके पास मत जाओ प्रोटेक्शन के लिए हिफाजत के लिए तो अल्लाह की कई आयतें हैं ये कहीं भी नहीं लिखा लेकिन प्रोटेक्शन के लिए हिफाजत के लिए अगर आपके पास चॉइस है पूरी आयत है कि आप प्रेफरेबल बेहतर है कि आप मुसलमान और मोमिन के पास जाइए बनिस्बत ईसाई और यहूद के पास होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन अब हम खवातीन के शोबे की तरफ चलते हैं और वहाँ से कोई हमारी नॉन मुस्लिम बहन अगर सवाल करना चाहें तो कर सकती हैं There is no non-Muslim as of now. हम फिर एक नॉन मुस्लिम भाई की तरफ चलते हैं जो सवाल करना चाहते हैं मेरा नाम संजय है और प्रोफेशन से मैं इंजीनियर हूँ मेरा सवाल एक है ये अपना हिंदुस्तान में जो है पहले हिंदुज़म आया बाद में बुद्धिज़्म आया बाद में जैनिज़्म आया और लास्ट में जाके सिखिज़्म आया ये सब में कभी भी ऐसा झगड़ा लफड़ा बिपड़ा कुछ भी नहीं हुआ इधर से जितना भी आया जैसे जूश है बाद में क्रिश्चियंस है बाद में इस्लाम है ये तीनों में 1400 साल होने के बाद भी अभी तक क्यों लड़ाई झगड़े है पहला सवाल ये है दूसरा सवाल आप जो टेररिस्ट का कोच जो जो भी कुछ डेफिनेशन दिए वो तो ठीक है जान दे दो मगर टेररिस्ट लोग इस्लाम को बदनाम करते कुछ भी हो आप उसके अगेंस्ट ये जो काम कर रहे ये बहुत अच्छा है दूसरी बात ये अभी जो इराक में वो अच्छा काम नहीं किए कोई भी हो मुसलमान हो हिंदू हो रिलीजियस प्लेसेस को ऐसा नहीं करना चाहिए जरा बराबर से सवाल भाई साहब ने दो सवाल पूछा है पहला सवाल पूछा है कि हिंदुस्तान में पहले हिंदू धर्म आया हिंदुज़म आया फिर बुद्धिज़्म आया फिर जैनिज़्म आया फिर सिखिज़्म आया लफड़ा झगड़ा नहीं हुआ लेकिन ये जुडाइज़्म क्रिश्चियनिटी इस्लाम में हमेशा झगड़ा है क्यों आप शायद अपने मज़हब के बारे में नहीं जानते आपने महाभारत पढ़ी आपने पूरी महाभारत में झगड़ा ही झगड़ा है बाकी मज़हब के नहीं अपने आपस में अगर आप पढ़ते महाभारत जो एक स्मृति है जो मैं पढ़ चुका हूँ उसके अंदर कजिन्स रिश्तेदारों के बीच पांडव 5 और कौरव 100 झगड़ा होता है महाभारत में झगड़े के बारे में जितने वर्सेस है कुरान मजीद से कई गुना ज़्यादा अगर गिनेंगे हम कुरान मजीद गिनेंगे कितने वर्सेस है महाभारत में कई ज़्यादा है और जब आप भगवद गीता पढ़ते हैं भगवद गीता महाभारत का एक हिस्सा है 18 चैप्टर्स है भीष्म पर्व के चैप्टर नंबर 25-42 को कहते हैं भगवद गीता और भगवद गीता सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है हिंदू मजहब में और यहाँ ये भगवद गीता श्री कृष्ण राय दे रहे सलाह दे रहे सजेशन दे रहे एडवाइस दे रहे अर्जुन को जब आप पढ़ते भगवद गीता चैप्टर नंबर 1 वर्स नंबर 45-46 अर्जुन जंग के मैदान में अपने हथियार को ज़मीन पर रखता है और कहता है श्री कृष्ण से मैं जंग के मैदान में निहत्ता मरना पसंद करूँगा बनिस्बत अपने रिश्तेदारों से लड़ूँ
ये कहता है, आपने पढ़ी होंगी। उसके फौरन बाद चैप्टर नंबर टू वर्स नंबर टू और थ्री में श्री कृष्ण कहते हैं अर्जुन से, अर्जुन तुम इतने बुजदिल कब से बन गए, तुम नपुंसक कब से बन गए, हाउ हैव दीज इम्प्योरिटीज कम इन योर हार्ट, हाउ हैव यू बिकम इम्पोर्टेंट। वो कहते हैं कि क्षत्रिय का धर्म है लड़ना। फिर वर्स नंबर 31, 32, 33 में कहते हैं वो क्षत्रिय खुशनसीब है जिसे लड़ने का मौका मिलता है, अगर आप लड़ेंगे तो आप स्वर्ग में जाएंगे, लड़ेंगे नहीं तो स्वर्ग में नहीं जाएंगे। कौन कहता है? श्री कृष्ण एडवाइस देते हैं अर्जुन को। अगर मैं कहूँगा कि आपके श्री कृष्ण कहते हैं कि रिश्तेदारों का कत्ल करो, ये शैतानी हरकत है। अगर मैं कहूँगा कि आपके हिंदू मजहब की किताब में सिखाया जाता है कि रिश्तेदारों का कत्ल करो, ये शैतानी हरकत है। वो हिंदू मुझसे कहता है लेकिन ये जंग है हक और बातिल के दरमियान। मैं बोला कुरान मजीद में भी वही लिखा है, हक और बातिल के दरमियान। मैं जानता हूँ हिंदू मजहब में ये नहीं लिखा है कि रिश्तेदार कत्ल करो, लेकिन हक के लिए लड़ना भी पड़े नो प्रॉब्लम, चाहे वो आपके रिश्तेदार हो, चाहे वो आपके वालदेन हो, नो प्रॉब्लम। तो ये श्री कृष्ण कहते अर्जुन से। और जो क्रिटिक्स ऑफ इस्लाम उछालते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को, सही बुखारी की जिल्द नंबर 4 हदीस नंबर 46 किताबु जिहाद में अल्लाह के रसूल कहते कि जो भी मुजाहिद जिहाद के लिए जाता है अगर उसका कत्ल होता है तो वो जन्नत पे जाता है, अगर वो जिंदा वापस लौटता है तो उसे इस दुनिया का माल मिलता है। अक्सर क्रिटिक्स इंक्लूडिंग अरुण शूरी इस हदीस को उछालते हैं, कहते कैसा मजहब है, लड़ने को कहता है मर जाते लड़ाई में तो जन्नत मिलती है, वरना इस दुनिया की दौलत। अगर आप भगवद गीता पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 37 उसमें श्री कृष्ण कहते हैं अर्जुन से, अर्जुन उठो और लड़ो, अगर आप मर जाएंगे कत्ल हो जाएगा आप जाएंगे स्वर्ग में, अगर जिंदा वापस लौटेंगे तो दुनिया की दौलत मिलेंगी। हू बहू जो सही बुखारी में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वही कहते श्री कृष्ण अर्जुन से। मुझे लगता है कि अरुण शूरी ने भगवद गीता पढ़ी नहीं, अगर पढ़ी होती तो इस्लाम के खिलाफ नहीं लिखते। तो आपको सही जानने के लिए दोनों किताबों का मुताला करना पड़ेगा। आप कह रहे हिंदुइज्म आया बुद्धिज्म आया, अशोका क्या किया, लाखों लोगों को मारा, आप बोलते कत्ल हुआ ही नहीं, आप शायद भूल गए, आपने हिंदुस्तान की तारीख पढ़ी ही नहीं। तो हिंदुस्तान की तारीख आप पढ़ेंगे यहाँ भी कई लाखों लोगों का कत्ल हुआ है, ना ही सिर्फ महाभारत के अंदर लिखा है। आप देखेंगे अशोका फिर वो दुनिया को त्याग करता है और फिर वो संत साधु बन जाता है, लेकिन पहले तो कत्ल किया कि नहीं। तो आप देखेंगे हिस्ट्री में यहाँ भी कत्ल हुआ, जुडाइज्म में भी है, क्रिश्चियनिटी में भी है, इस्लाम में भी है, जहाँ भी आप देखते कुछ जगह जो झगड़ा हुआ लड़ाई हुई वो हक और बातिल के दरमियान, सही है। और कई जगह आप देखेंगे मासूम लोगों का कत्ल किया गया। आप जानते हैं इन द हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड इन द नेम ऑफ रिलीजन मजहब के नाम पे जो सबसे ज़्यादा कत्ल किए वो क्रूसेडर्स ने, ईसाइत के नाम पे लाखों लोगों को कत्ल किया ईसाइत के नाम पे। अगर आप देखेंगे एक शख्स जिसने सबसे ज़्यादा कत्ल किया दुनिया में, कौन है सबसे ज़्यादा कत्ल किसी किया दुनिया में, हिटलर, हिटलर जूस का कत्ल किया 6 मिलियन, कितने 60 लाख लोगों का कत्ल किया। मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि ईसाइत गलत है, अगर हिटलर ने 60 लाख यहूदी का कत्ल किया मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि ईसाइत और बाइबल ये सिखलाती है, मैं बाइबल पढ़ा हूँ। क्योंकि हिटलर ने 60 लाख यहूदी का कत्ल किया हम ईसाइत को दोष नहीं दे सकते, लेकिन मैं जानता हूँ कि ईसाइत के नाम पे जो होली वॉर कहा जाता है क्रूसेडर्स ने हजारों लोग को अपने सिर्फ मजहब को कन्वर्ट करने के लिए लाखों लोग का कत्ल किया। तो आप देखेंगे कई तारीख है हिंदुस्तान में है, हिंदुस्तान के बाहर भी है, हिंदुइज्म में भी है, बुद्धिज्म में भी है, आप देखेंगे क्रिश्चियनिटी में भी है, इस्लाम में भी है, लेकिन जब टकराव होता है हक और बातिल का तो हक के लिए बातिल के खिलाफ हमें लड़ना ज़रूरी है।
तो ये आपकी गलत फहमी है। आपका दूसरा सवाल, क्या टेररिस्ट लोग ने, कुछ टेररिस्ट लोग ने इस्लाम को बदनाम किया है और आपने कहा कि हम अच्छा काम कर रहे हैं, हक को फैला रहे, अमन को फैला रहे। आप कहते हैं, कुछ हद तक सही कहते, जैसे मैंने कहा कि जो मीडिया जिसे टेररिस्ट कहती है वो टेररिस्ट कौन से टेररिस्ट है वो हमें जानना ज़रूरी है, कौन से टाइप के टेररिस्ट है, कि वो जो लोग जो गलत काम कर रहे हैं उनके दिल में दहशत पैदा कर रहे तो सही किस्म के टेररिस्ट है। जैसे भगत सिंह टेररिस्ट था लेकिन अच्छा था, उस तरीके से अगर कोई मुसलमान गलत लोगों के साथ लड़ रहे हैं हक के लिए तो सही है। लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि देर आर ब्लैक शिप इन अ कम्युनिटी, कुछ मुसलमान सिर्फ नाम के लिए, और अक्सर लोग समझते ना ही गैर मुस्लिम, मुसलमान भी समझते हैं वो जिहाद क्या समझते हैं। अगर कोई भी मुस्लिम किसी वजह से लड़ रहा है, चाहे वो जाती फायदे के लिए हो, चाहे वो नाम के लिए हो, चाहे पैसा के लिए हो, चाहे ज़मीन के लिए, उसे कहते हैं जिहाद। ये गलत फहमी है। जिहाद के माने ये नहीं कि कोई भी मुसलमान कोई भी जो जंग करता है चाहे जाती फायदे के लिए हो, चाहे नाम के लिए हो, पैसे के लिए हो, ज़मीन के लिए हो, उसे जिहाद नहीं कहते। जिहाद आता है लव्स जहादा से, मीन्स टू स्ट्राइव टू स्ट्रगल। जिहाद इस्लामिक टर्मिनोलॉजी में टू फाइट अगेन वन्स ओन ईविल इंक्लिनेशन, हमारी खुद की गलत नफ्स से झगड़ना, जिहाद करना, उसे कहते सही जिहाद। माशरे को सुधारना को कहा गया जिहाद, जंग के मैदान में सेल्फ डिफेंस में लड़ना उसे कहा गया जिहाद। तो मीडिया इसे गलत फैला रही है। अगर आप जानना चाहते हैं कि सही में टेररिस्ट कौन है जो सही तौर पे मासूम लोग के दिल में दहशत पैदा कर रहा है, नंबर वन टेररिस्ट आज की तारीख में, पुरानी बात छोड़ दीजिए, आज के तारीख में मासूम लोगों के दिल में दहशत पैदा कर रहा है, मेरे हिसाब से नंबर वन टेररिस्ट है जॉर्ज बुश। आप जानते हैं कि सबसे ताकतवर मुल्क यूएसए, सबसे कमज़ोर मुल्क अफगानिस्तान पे बम फेंक रहा है। ये क्या मर्दानगी है क्या? ये तो मर्दानगी कहते हैं। बम फेंक रहा है ऊपर से और हम देखते हैं किसके लिए इल्ज़ाम लगाते बिन लादिन पे। मैं बिन लादिन का दोस्त नहीं हूँ, मैं ये नहीं कहता हूँ बिन लादिन अच्छा है क्या बुरा है। ओसामा बिन लादिन को मैं मिला नहीं हूँ, मैं जानता भी नहीं हूँ, तो ये मैं नहीं कहता हूँ कि ओसामा बिन लादिन टेररिस्ट है क्या नहीं। लेकिन अगर मान भी लो, जितने प्रूफ है सब गलत है, अफगानिस्तान बोलती है यूएसए से आप हमको प्रूफ दो, वो प्रूफ देते मुशर्रफ को, टोनी ब्लेयर को, प्रूफ मांग रहे अफगान लोग, दे रहे मुशर्रफ को, टोनी ब्लेयर को, ये किधर का इंसाफ है? क्योंकि उनके पास प्रूफ है ही नहीं। अगर मान भी लो बहस के तौर पे, फॉर सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, अगर एक शख्स ने ऐसा गलत काम किया, आप एक शख्स के लिए क्या सारे देश के ऊपर बम डाल सकते? हजार लोग का कत्ल कर रहे, क्या हक है उनको? फिर जाते इराक के पास, हजार लोग को मारते। मैं ये नहीं कहता हूँ सद्दाम हुसैन अच्छा इंसान है, मैं ये नहीं कहता हूँ, मैं जानता हूँ काफ़ी गलतियाँ की, लेकिन जो इराकी लोग सद्दाम हुसैन के टाइम पे जो उनको तकलीफ हो रही थी, अभी उससे कई ज़्यादा हो रही है, कई ज़्यादा। कौन कर रहा है? जॉर्ज बुश। ये तो मैंने 5 साल पहले कहा था ऑस्ट्रेलिया में, जब मुझे अमेरिकन कॉन्सुलेट ने पूछा था सवाल कि डू यू कंसिडर ओसामा बिन लादेन टेररिस्ट, तो मैंने उस वक्त कहा था, चंद महीने बाद, 2-3 महीने बाद, 11 सितंबर के बाद, आई कंसिडर नंबर वन टेररिस्ट टू बी जॉर्ज बुश, और हेडलाइंस में आया था। आज तो कई लोग कहते हैं कि जॉर्ज बुश टेररिस्ट नंबर वन है। अमेरिका में भी जब एक सर्वे हुआ था, एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन ने सर्वे की थी यूएसए में, जानने के लिए 3 नाम दिए उनने कौन सबसे बड़ा टेररिस्ट है, ओसामा बिन लादेन, सद्दाम हुसैन या जॉर्ज बुश। नंबर वन हमेशा जॉर्ज बुश है। गैर मुस्लिम भी कहते हैं सबसे नंबर वन टेररिस्ट है जॉर्ज बुश। सबसे लोएस्ट परसेंटेज उसको मिला 73%, और कुछ लोग ने 78% लोग ने कहा कि टेररिस्ट नंबर वन जॉर्ज बुश। अभी उन्हें पता लग रहा है 5 साल बाद, 6 साल बाद, मैं तो पहले कहा था। तो आप मुझसे पूछेंगे कि ये मीडिया ऐसे लोग को लेके उछाल रही है और मीडिया बदनाम कर रही, जो हालात हो रहे हैं, कोई भी मजहबी, चाहे टेम्पल हो, चाहे चर्च हो, चाहे मस्जिद हो, कुरान में लिखा है उसको डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहिए। कोई भी कुरान की आयत है, डू नॉट डिस्ट्रॉय टेम्पल्स, चर्चेज, प्लेसेस ऑफ वर्शिप, गलत है। तो कुरान में भी लिखा है। तो कोई भी शख्स ये करता है
टेंपल या मस्जिद या मोनेस्ट्रीज या सिनेगॉग्स को तोड़ता है तो ये इंसानियत के खिलाफ है और कुरान मजीद के खिलाफ भी है। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। अगला सवाल हमारे यहाँ से करेंगे भाई। मेरा नाम श्रीनिवासन। दीन की बात को समझने के लिए दिल की जरूरत है या दिमाग? भाई साहब ने अच्छा सवाल पूछा है कि दीन को समझने के लिए दिल की जरूरत है क्या दिमाग की? दोनों की जरूरत है, दिल की भी और दिमाग की भी, दोनों का कनेक्शन है। दिल की भी जरूरत है, दिमाग की भी जरूरत है। अगर सिर्फ दिल की बात मानने को कहे और कोई इलॉजिकल बात कही जा रही है, बोले दिल से मैं मानता हूँ 2 + 2 = 3 है, 2 + 2 = 5 है। आपको और कुछ इजाफा करने का सवाल में? जी हाँ बोलिए। मैं आपका प्रोग्राम सुनता हूँ। रब्बी स्रोली सदरी वायस सिल्लियम रिवालु लुगदतम मिल्लेसानी यफको कोली। तो सेंटर क्या है भाई साहब? गैर मुस्लिम है और मेरे प्रोग्राम भी देखते हैं और पूछ रहे कि जब मैं हर तकरीर को शुरू करता हूँ तो अल्लाह ताला से दुआ मांगता हूँ, रब्बी शहली सदरी वयसिल्ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, जिसके मानी है रब्बी शहली सदरी, या अल्लाह सुबहानहू व तआला, या मेरे रब, मेरे सदर, मेरे सेंटर को बुलंद करो, रब्बी शहली सदरी वयसिल्ली अमरी, और मेरे काम को आसान करो, और जो बैरियर है, रब्बी शहली सदरी वयसिल्ली अमरी वालो लुगदत मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, और जो बैरियर है, जो बीच में रुकावट है मेरे और ऑडियंस के बीच में, उसको ख़त्म करो ताकि लोग मुझे समझ सके। ये जो सदर का लफ्ज़ है, इसके अंदर सदर का लफ्ज़ होता है एक मानी है सीना, ब्रेस्ट, एक्समैन में ब्रेस्ट, सदर के मानी सेंटर भी है। तो आपने जो सवाल पूछा था कि काम दिल से लेना चाहिए या दिमाग से, तो ये दो मानी है, सदर में है दिल, चेस्ट के अंदर दिल, और ये सेंटर में दिमाग। तो मैं अल्लाह ताला को दोनों को बुलंद करने के लिए कह रहा हूँ, मेरे दिल को भी और मेरे दिमाग को भी, इवन माई सेंटर, माई इंटेलिजेंस एज वेल एज माई हार्ट। और कई जगह आप देखते हैं जब लैंग्वेज डेवलप होती है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 آیت نمبر 7 اور 8 में, ख़त्म अल्लाह क़ुलूबिहिम, कि अल्लाह सुबहाना व ताला ने कल्ब, हार्ट पे मोहर लगाई है, कल्ब हिज पुट अ सील ऑन द हार्ट। तो लोग पूछते हैं कि कोई दिल से सोचता है? सोचना तो दिमाग से। तो कल्ब की दो मानी है, एक मानी है दिल, एक मानी है इंटेलिजेंस, सेंटर, इंटेलिजेंस। और जब भी जबान हम देखते तरक्की करती है तो कई अल्फाज इस्तेमाल में आते हैं। मिसाल के तौर पे अंग्रेज़ी ज़बान में हम कहते हैं लूनेटिक, लूनेटिक मींस पागल इंसान को कहते हैं, लेकिन सही मानी लूनेटिक का है स्ट्रक बाय अ मून, जो चांद के ज़रिए जो स्ट्रक होता है, चांद ने उसके ऊपर असर किया होता है, उसे कहते हैं लूनेटिक। बट अंग्रेज़ी में लूनेटिक कहते हैं पागल इंसान को। मैं डॉक्टर हूँ, लूनेटिक मतलब पागल इंसान, लेकिन सही मानिए तर्जुमा है स्ट्रक बाय मून। हम जानते हैं चांद को पागलपन से कोई लेना देना नहीं है। हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं डिज़ास्टर, डिज़ास्टर मतलब कोई खौफनाक चीज़, कोई चीज़ गलत काम जो होता है, डिज़ास्टर लाइक फ्लड जाता है, सुनामी, अर्थक्वेक। लेकिन डिज़ास्टर की सही मानिए ईविल स्टार, ईविल सितारा। हम जानते हैं सितारों का कोई लेना देना नहीं है अर्थक्वेक से या बाढ़ से, लेकिन फिर भी दिस इज डेवलपमेंट ऑफ अ लैंग्वेज। हम कहते हैं सनराइज, सनराइज मतलब सूरज उगता है, निकलता है। हम साइंस में जानते हैं सूरज ना राइज होता है ना सेट होता है, फिर भी हम सनराइज और सनसेट कहते हैं। ये डेवलपमेंट ऑफ द लैंग्वेज। हम जानते हैं सूरज वहाँ है, ये हमारी जो धरती है, ज़मीन है, वो सूरज के गोल घूम रही है, सूरज धरती के गोल नहीं घूमता, फिर भी हम कहते हैं सनराइज सनसेट। हम कहते हैं कि मैंने दिल से याद किया, याददाश्त है दिमाग में, दिल में नहीं, फिर भी हम कहते हैं हमने दिल से याद किया, कहते हैं कि नहीं? मैं आपको आई लव यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माई हार्ट, मैं दिल से आपको चाहता हूँ, चाहत दिमाग में, दिल में नहीं। डॉक्टर कहते हैं
कि जो सेंटर ऑफ लव इज इन द ब्रेन, फिर भी डॉक्टर जो अपनी बीवी से कहेगा वो यही कहेगा मैं आपको दिल से चाहता हूँ दिमाग से नहीं। साइंटिस्ट जानता है कि सेंटर ऑफ लव इज इन द ब्रेन, दिमाग में। तो ये डेवलपमेंट ऑफ द लैंग्वेज है। आपका जो बेसिक सवाल था कि दीन को दिमाग से समझना चाहिए या दिल से, मैंने कहा दोनों से। अगर आप दिल कहते हैं, मैं अंदरूनी चाहत वो इम्पॉर्टेंट है, लेकिन दिमाग को बंद नहीं कर सकते, आप अंधविश्वास नहीं कर सकते। आपने कहा कि मेरा मजहब कहता है 2+2=3, हाँ मैं दिल से मानता हूँ, मान लिया। दिमाग कहता है नहीं, गलत है। तो दिल से भी काम लेना चाहिए, दिमाग से भी काम लेना चाहिए। इसीलिए कुरान मजीद में कई जगह लिखा है कि ये एक पैगाम है समझदार लोगों के लिए जो दिमाग से सोचते हैं, और साथ साथ दिल वालों के लिए भी है, दोनों के लिए। तो दोनों साथ साथ होना चाहिए। इस्लाम इसीलिए मैंने कहा ऐसा मज़हब है जो दोनों ज़रूरियात पूरी करता है, बॉडी की, जिस्म की भी और रूहानी भी, स्पिरिचुअल भी। ये वाहिद मज़हब है जो दिल को भी तसल्ली देता है और दिमाग को भी। बाकी जितने दिगर मसाइब तकरीबन स्पिरिचुअल बात करते, कुरान दोनों टेक्स केयर ऑफ द स्पिरिचुअल नीड एज वेल एज द फिजिकल नीड। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। बहनों के शोबे में अगर कोई नॉन मुस्लिम बहन हो तो बताएं। अस्सलाम वालेकुम, आई एम दिव्या शर्मा। माय क्वेश्चन इज फ्रॉम सूरा टू बकरा एंड वर्स 223, कैन यू प्लीज एक्सप्लेन मी दीज लाइंस। योर वुमेन आर योर टिल टू कल्टिवेट, सो गो टू योर टिल एज यू विल एंड सेंड गुड डीड्स बिफोर यू फॉर योर सोल्स एंड फियर अल्लाह, नो दैट यू विल वन डे मीट हिम। कैन यू प्लीज एक्सप्लेन मी दिस। बहन ने सवाल पूछा है सूरह बकरा की सूरह नंबर 2 आयत नंबर 233, जिसमें बहन ने पूछा कि वुमेन आर योर टिल्ट, ट्रीट देम लाइक योर टिल्ट। ये जो कुरान मजीद में कहा गया है कि औरतें आपकी खेती है, तो वैसा उनका सही तरीके से उनसे बर्ताव करो। ये आयत के बारे में आप देखेंगे 222 पढ़ेंगे, इसका पहले आयत पढ़ना इंपॉर्टेंट है। When they ask the concerning menstrual cycles, जब वो पूछते हैं इसके बारे में, हैज के बारे में, तो अल्लाह ताला फरमाते कि हैज के हालत में आप उनके पास मत जाओ। During menstrual cycle, do not approach them. क्यों? क्योंकि हैज के हालत में जब खून बहता है, आज की मेडिकल साइंस कहती है कि चांसेस है जब आप उनके पास जाएंगे इस हालत में तो औरतों को तकलीफ होगी, उसके अलावा बीमारी फैलने के हाई चांसेस है खून के जरिए, इसीलिए उनके पास मत जाइए। वरना औरतें आपकी खेती है, आप जब चाहे जा सकते हैं, मतलब वो आपकी है, आपके लिए। और कुरान में आप पढ़ेंगे उसके पहले सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 187 में कहा गया है, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना। आप उनके लिबास है, वो आपकी लिबास है, मतलब आपकी बीवियां आपके लिबास है और आप अपनी बीवियों के लिबास है। लिबास का मतलब गारमेंट्स, मेन मकसद है लिबास का कवर करना, प्रोटेक्ट करना, छुपाना, ब्यूटीफाई करना, ये काम है मियां बीवी का। तो ये आयत में जो कहा गया है मेंस्ट्रुअल साइकिल, डोंट अप्रोच देम एंड दे आर योर टिल्ट, ट्रीट देम एज यू कैन। और इसके और कई मानी हैं जो मेडिकली वी कैन प्रूव। अ लैंड, जब हल चलाते हैं तो हल चलाने के लिए आपको पता है कि बैल के पीछे एक सख्त चीज़ होती है लकड़ी, उस तरीके से आप, देयर आर वेरियस डिफरेंट मीनिंग दैट बी केयरफुल। जो ज़मीन रहती है इट इज़ वेरी सॉफ्ट, द सॉइल इज सॉफ्ट, संभाल के आप ट्रीट कीजिए, संभाल के उनके पास अप्रोच कीजिए। तो कई माने हैं, कई तफसीर है, ताकि आप औरतों को ख्याल रखें और उनके साथ अच्छे तौर तरीके से पेश आइए। होप द आंसर द क्वेश्चन। सवाल इस माइक से किया जाए। आप गैर मुस्लिम हैं, नाम बताएं अपना। हेलो, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर जाकिर साहब। वेल आई हैव गॉट माय फ्रेंड विद मी, ही इज अ नॉन मुस्लिम फ्रेंड who cannot speak in Hindi, but he can understand very well. So on behalf of him, can I ask a question? Hindi mein poochne boliye.
तो उनका ये सवाल है, मैं उनको समझाया कि ही इज़ अ वेरी कोऑपरेटिव पर्सन बीइंग अ क्रिश्चियन. तो ही वॉज फर्स्ट हिंदू, ही हैज लेटर कन्वर्टेड. हिंदी में सॉरी, ओके ओके, उर्दू में. तो वो क्या है, पहले क्रिश्चियन थे. आपने कहा वो गैर मुस्लिम उर्दू जानता है, हिंदी जानता है, और आप सवाल पूछे अंग्रेजी में. उनको सवाल तो समझने दो, बराबर ना. आपने कहा कि वो हिंदी जानते हैं तो हिंदी में सवाल कीजिए. मेरी अंग्रेजी और अच्छी है माशाल्लाह, लेकिन हम जो सवाल जवाब कर रहे हो गैर मुसलमान के लिए कर रहे, तो आप हिंदी या उर्दू में पूछिए. सर, इनका सवाल ये है कि मैंने उनको बोला कि हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है सारे आलमों के लिए आए हैं, लास्ट पैगंबर है, इज़ अ सील ऑफ प्रॉफिट्स. तो आप बोले कि मैं उनको समझा के बाइबल में, यानी आप ही के, मैं क्यू टी वी पे प्रोग्राम देखता हूँ और उसी का मैं इनको समझाया. तो वो मेरे को पूछ रहे थे कि ऐसा बाइबल में किधर है कि जीसस क्राइस्ट सिर्फ क्रिश्चियंस के लिए आए, वो पूरे आलम के लिए नहीं है, जबकि पूरे दुनिया में क्रिश्चियंस है. तो सिर्फ क्रिश्चियंस एवरीवेयर इन द वर्ल्ड. भाई साहब का सवाल है कि मैंने कहा कि जितने पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले आए वो सिर्फ अपने कौम के लिए आए और सारा पैगाम महदूद था एक वक्त के लिए. तो वो ये पूछते हैं कि बाइबल में कहा लिखा है कि ईसा अलैहिस्सलाम सिर्फ यहूद के लिए आए थे. मैं पहले कुरान मजीद का हवाला दूंगा. कुरान में कहा गया है सूरह इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 49, सूरह इमरान चैप्टर 3 verse 49, ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के लिए भेजे गए थे. ये लिखा है कुरान मजीद में सूरह सफ़ में भी सूरह नंबर 61 आयत नंबर 6 में कि ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के लिए आए थे. लेकिन मैं जानता हूँ कि आप ईसाई है, कुरान मजीद में शायद नहीं माने, नो प्रॉब्लम. अगर आप बाइबल पढ़ेंगे, बाइबल में लिखा है गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर नंबर 10 वर्स नंबर 5 और 6 में ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं अपने अपोसल से, गो ई नॉट इनटू द वे ऑफ द जेंटाइल्स. जेंटाइल्स के मानी हैं नॉन जूज, यहूद के अलावा. अगर चाहे वो मुस्लिम हो, हिंदू हो, क्रिश्चियन हो, उन्हें कहते हैं जेंटाइल्स. ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं अपने शागिर्दों से, अपोसल से, गो ई नॉट इन टू द वे ऑफ द जेंटाइल्स, एंटर ई नॉट इन टू द सिटी ऑफ द सैमरिटीन्स, बट रादर गो टू द लॉर्डशिप ऑफ द हाउस ऑफ इसराइल. आप गैर यहूद लोगों के पास मत जाओ, उनके शहर में मत जाओ, एंटर मत करो, लेकिन रादर गो टू द लॉर्डशिप ऑफ द हाउस ऑफ इसराइल. उनके पास जाओ जो यहूद लोग हैं, जो भटके हुए लोग हैं. तो यहूदी लोगों में से जो भटक गए हैं अपने दीन से, उनके पास जाओ. ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू में चैप्टर नंबर 15 वर्स नंबर 24 में, आई हैव नॉट बीन सेंट बट टू द लॉर्डशिप ऑफ द हाउस ऑफ इसराइल. मैं नहीं भेजा गया हूं लेकिन सिर्फ वो यहूदी लोग के लिए जो भटक गए हैं, ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं. तो बाइबल में लिखा हुआ है कि ईसा अलैहिस्सलाम सिर्फ यहूदी के लिए आए थे, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम भी यहूदी थे, खुद भी यहूद के लिए आए थे, यहूदी लोगों के लिए आए थे, और कहा अपने साथियों से भी कि आप सिर्फ यहूदी के पास जाओ. होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन. अगला सवाल सामने वाले माइक से किया जाए. नमस्कार साहब, जाकिर साहब, मैंने आपका प्रोग्राम बहुत बार टी वी पर देखा था. मेरा नाम गोविंद तिवारी है, मैं कॉलेज में प्रोफेसर हूँ. मैं जिस एरिया में रहता हूँ उस एरिया के आसपास कई मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन अपने स्कूल चलाते हैं, और उस स्कूल में स्टार्टिंग में जब प्रेयर होता है वहाँ पर ना वंदे मातरम गाया जाता है. जब मैंने उनके प्रिंसिपल से पूछा कि आप ऐसा क्यों करते हो, आप वंदे मातरम भी नहीं गाते हो स्कूल में, तो कहते हैं वंदे मातरम में हिंदू है. और उनकी स्कूल में, कई स्कूलों में हिंदी भाषा ही नहीं है, हिंदी ही नहीं पढ़ाया जाता, और उनके कहते हैं ना देशभक्ति की कुछ भी पढ़ाने के लिए वे कतराते हैं. देशभक्ति के लिए आपके मजहब में किस तरह से डिफाइन किया गया है, ये जरा मुझे बताएंगे. भाई साहब ने एक सवाल पूछा है कि वो कई बार मेरे प्रोग्राम सुनते हैं टेलीविज़न पे, और कहा है कि एक इलाका है जहाँ कई मुसलमान स्कूल है लेकिन वहाँ वंदे मातरम नहीं पढ़ाया जाता है, हिंदी नहीं पढ़ाया जाता है, क्या सही है? और आपके मज़हब में, इस्लाम में देशभक्ति के बारे में क्या कहा गया है? पहला सवाल कि मुस्लिम स्कूल में
वंदे मातरम क्यों नहीं कहा जाता। हमें ये देखना चाहिए कि कोई भी गाना या कोई भी चीज़ आप कहते हैं उसकी मानी क्या है। आप जब वंदे मातरम पढ़ते हैं उसकी मानी है कि हम सिजदा करते हैं इस देश जो हमारी माता है, ऐसे कहा जाता है, और हम इसकी पूजा करते हैं। ये हमारे लिए शिर्क है, शिर्क है इस्लाम में, और गलत है हिंदुइज्म में भी। हिंदुइज्म में भी आपको इबादत सिर्फ करना चाहिए एक खुदा की, धरती की नहीं। तो हिंदुइज्म में भी गलत है, क्रिश्चियनिटी में भी गलत है, इस्लाम में ही गलत है। लेकिन आम हिंदू अपने मज़हब को नहीं जानते, अपनी मजहबी किताबें नहीं पढ़े हैं, इसीलिए कोई भी आप गाना गाते हैं अगर उसके मानी खुदा के ख़िलाफ़ है, अल्लाह सुबहाना व तआला के ख़िलाफ़ है, भगवान के ख़िलाफ़ है, तो ऐसा गाना गाना गलत है। आपने मुझे शुरुआत में नमस्ते कहा, नमस्ते, नमस्ते के क्या मानी है भाई साहब, आप बोल सकते हैं? नहीं पता क्या मानी है, माइक्रोफोन ऑन कीजिए ज़रा भाई साहब का। नमस्ते मतलब मैं सर झुका के मैं आपको नमन करता हूँ। हाँ, सर झुका के आप मुझे नमन करता हूँ, नमन करता हूँ, सर झुका के, सर झुका के मुझे नमन करना शिर्क है, हराम है, प्रोहिबिटेड है। आप मेरे सामने भी सर नहीं झुका सकते, चाहे आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, चाहे आप मेरी इज्जत करते हैं, फिर भी आप मेरे सामने सर नहीं झुका सकते। सर झुकाना चाहिए तो सिर्फ खुदा के सामने, अल्लाह के सामने, और मैं खुदा नहीं हूँ। आप जानते हैं, आप मेरी इज्जत कर सकते हैं, मेरी बात जो मैं कहता हूँ उसके ऊपर अमल कर सकते हैं, लेकिन आप मेरे सामने सर नहीं झुका सकते। इसीलिए मैं जवाब में आपको कहूँगा अस्सलामुअलैकुम, आप पे सलामती हो, आप पे सलामती हो, आप समझे ना। मैं आपके सामने झुक नहीं सकता हूँ, ये सिर झुकेगा तो सिर्फ अल्लाह के सामने, सिर्फ खुदा के सामने। तो आपने बड़प्पन में मुझे कहा, लेकिन अगर गलत चीज़ कहा तो मैं वापस से जवाब नहीं दे सकता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ जो लोग नहीं जानते वो ऐसे हरकत कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे एक महीना पहले मैं जब बॉम्बे एयरपोर्ट पे था तो एक औरत हिंदू खातून मुझे पूछी कि आप डॉक्टर जाकिर नाइक है, आई यू डॉक्टर जाकिर नाइक? मैंने कहा जी हाँ। ओ मैं आपका रोज़ प्रोग्राम देखती हूँ, मैं दुबई से 25 साल के बाद बम्बई में आ रही हूँ, 25 साल के बाद हिंदुस्तान में आ रही हूँ। उसके सिर पे टिका था, हिंदू औरत थी, बोलती मैं आपके प्रोग्राम देखती हूँ, और बहुत अल्हम्दुलिल्लाह तारीफ करने लगी, सारी तारीफ अल्लाह की है, मैं कुछ भी नहीं हूँ, और फिर कहने लगी कि मैं तुम्हारे पैर छूना चाहती हूँ। मैंने कहा कि ये गलत है, शिर्क है। तो बोले क्यों? वही जवाब मैंने दिया, आप जो भी कहो मैं आपकी बात मानूंगी। तो मैंने कहा आप कुरान मजीद पढ़िए, कुरान मजीद पढ़िए और इसके ऊपर अमल कीजिए। और मैंने तकरीर की है सिमिलैरिटीज बिटवीन इस्लाम एंड हिंदुइज्म, इस्लाम और हिंदुइज्म में यकसानियत, और साबित किया है कि हिंदुइज्म में भी लिखा है कि आप सिर्फ एक ईश्वर की इबादत करना चाहिए, जितने ऋषि आने वाले उनमें मानना चाहिए, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी। तो आपको अगर कुरान और वेदा पे अमल करना चाहिए जो यकसा है, आपको एक खुदा में मानना पड़ेगा और आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आपका और एक सवाल था कि हिंदी क्यों नहीं पढ़ाई जाती है, हिंदी मुस्लिम स्कूल में क्यों नहीं पढ़ाई जाती है। कुछ स्कूल में हो सकता है, लेकिन मेरे हिसाब से अक्सर स्कूल में हिंदुस्तान में हिंदी पढ़ाई जाती। जो स्कूल मैंने कायम किया हूँ इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल, उसमें भी हिंदी पढ़ाई जाती है, ना हिंदी मराठी भी, जो हमारे स्टेट लैंग्वेज है, हम पढ़ाते हैं, जोर देते हैं अंग्रेज़ी और अरबी पर, नंबर वन अंग्रेज़ी अरबी, फिर उर्दू हिंदी मराठी, आगे चल के संस्कृत भी सिखाएंगे, संस्कृत भी, ताकि हिंदुस्तानी लोग जितने मजाहब इस देश में हैं उसको समझे। मैं गवर्नमेंट से कहता हूँ कि हिंदुस्तान में संस्कृत आम करो, संस्कृत आम करेंगे तो लोग वेदा पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद हक के तरफ आएंगे
और हिंदू मुस्लिम एक हो जाएंगे। हिंदी तो छोड़ो, संस्कृत, क्योंकि वेद संस्कृत में, हिंदी में नहीं है। हिंदू की जबान है संस्कृत, और मैंने तकरीर की है हिंदुइज्म और इस्लाम में एकसानियत। लेकिन आम हिंदू अपनी मजहबी किताब पढ़ा ही नहीं तो क्या जानेगा। तो मैं संस्कृत कोट करता हूँ, फिर तर्जुमा करता हूँ और कहता हूँ कि आपको अगर लगता है कि मैं कुछ गलत कह रहा हूँ, रेफरेंसेस देता हूँ मैं। आपका आखिरी सवाल था कि इस्लाम में देशभक्ति के बारे में क्या कहा गया है। इस्लाम में कहा गया है कि सबसे पहले जो हमें बात मानना चाहिए वो हमारे खालिक की, बनाने वाले की, खुदा की, अल्लाह की। सबसे पहले अगर अल्लाह की बात से कोई दूसरी बात टकराती है तो उसे छोड़ देना चाहिए। जहाँ तक कि मैं हिंदुस्तानी हूँ और मैं गर्व से कहता हूँ कि मैं फंडामेंटलिस्ट मुस्लिम हूँ, आई एम अ गुड प्रैक्टिस इंडियन। फंडामेंटलिस्ट, बुनियाद परस्त मुस्लिम भी हूँ और अच्छा हिंदुस्तानी भी हूँ। मैं हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को जानता हूँ। हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में एक भी चीज़ फ़र्ज नहीं है जो इस्लाम में हराम है, और ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो हमें मजबूर करती है जो इस्लाम में हराम है। और हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसी कोई भी हराम चीज़ नहीं जो इस्लाम में फ़र्ज है और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हराम है। तो मैं दोनों को साथ में लेके चलता हूँ, लेकिन अगर टकराव होगा मेरे हिसाब से आई कैन बी अ वेरी गुड मुस्लिम एंड अ गुड इंडियन। मैं अच्छा मुसलमान भी हूँ और अच्छा हिंदुस्तानी भी हूँ। लेकिन अगर आगे चल के, अभी तो कोई टकराव नहीं है, लेकिन अगर आप ऐसे देश में हैं जो देश का कानून अपने खालिक के कानून से टकराता है तो खालिक का कानून ऊँचा है, खालिक का कानून ऊँचा है, खुदा का कानून ऊँचा है, अल्लाह का कानून ऊँचा है, फिर आता है देश। देश ने हमें, ठीक है, ये देश में हम जीते हैं, देश हमारे लिए फैसिलिटीज देता है, लेकिन हमें जान किसने दी, देश ने या खालिक ने? खुदा ने दी। ये हवा जो है, ये हवा के बिना 5 मिनट भी आप जिंदा नहीं रह पाएंगे। कितना? 5 मिनट भी नहीं जिंदा रह पाएंगे। किसने दी, देश ने या अल्लाह ने? खुदा ने। देश ने भी हमारे लिए अच्छे काम किए। मैं देश के खिलाफ नहीं हूँ, मैं भी देशभक्त हूँ। देशभक्त के मानी क्या? अगर आप बोलते देशभक्त मतलब देश की इबादत करना तो मैं देशभक्त नहीं हूँ। अगर देश की तरक्की चाहता हूँ, हाँ मैं हूँ देशभक्त। तो देशभक्त के मानी क्या इंपॉर्टेंट है? अगर देशभक्त मतलब देश की इबादत करना तो ये गलत है। इबादत सिर्फ मैं खालिक की करता हूँ, अल्लाह की करता हूँ, खुदा की करता हूँ। लेकिन देश की भलाई चाहता हूँ, अगर वो देश कोई कानून लागू कर रहा है, वो शरीयत के अंदर है, खुदा के कानून के दायरे के अंदर है, तो मैं उनके साथ हूँ। कई चीज़ें इस्लाम में मुबाह है, ऑप्शनल है, और अगर देश उसे कहता है कि करो तो मैं करूँगा। लेकिन अगर कोई देश, चाहे वो अमेरिका हो या यूके हो, वहाँ का कानून अगर इस्लाम के खिलाफ है तो मैं उस देश के कानून के खिलाफ जाऊँगा, क्योंकि मैं सबसे पहले मोहब्बत करता हूँ खालिक से, खुदा से, अल्लाह से, फिर अपने देश से। तो जहाँ तक के देश का कानून खालिक के कानून से नहीं टकराता है, हमें उस कानून पे अमल करना चाहिए। और मेरे नज़रिए से एक भी हिंदुस्तान का कानून मुझे मजबूर नहीं करता इस्लाम के खिलाफ। इसीलिए मैं कहता हूँ आई एम अ वेरी गुड प्रैक्टिसिंग मुस्लिम, फंडामेंटलिस्ट मुस्लिम, एट द सेम टाइम अ वेरी गुड प्रैक्टिसिंग इंडियन। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। अब चूंकि हमारे पास वक्त बहुत कम है, लिहाजा हम ज़्यादा से ज़्यादा और दो सवालात रख सकते हैं या दो राउंड पूरे कर सकते हैं इंशाल्लाह। तो हमारे ख़वातीन के शोबे में कोई अगर गैर मुस्लिम बहन है तो फौरन सवाल करें। नो, नॉन मुस्लिम से हो? अच्छा, हमारे यहाँ कोई भाई हैं गैर मुस्लिम? आइए। अस्सलाम वालेकुम जाकिर भाई, श्रीराम राजू है मेरा नाम। तो जो आप कॉन्सेप्ट आपका सुनता हूँ मैं, तो वेद, चतुर्वेद और भगवद गीता में जो कॉन्सेप्ट है एक अल्लाह का, तौहीद, रिसालत, आखिरत, यही कॉन्सेप्ट जो ना आप लोग पेश कर रहे हैं, तो जब ये कॉन्सेप्ट को इंसान सुनता है तो क्यों
उन नाम चेंज कर लेना, मज़हब क्यों चेंज कर लेना, अगर सही एक है तो सब किताबों में भी एक ही है, तो नाम और जो है ना मज़हब क्यों चेंज कर लेना। और ये है कुछ हमारे साथ यहाँ इस्लाम कबूल करे है, वहाँ के मुसलमान लोग क्या बोल रहे हैं, ज़रूर तुम नाम चेंज कर लेना, मज़हब चेंज कर लेना, ऐसा करने से बहुत प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। तो वहाँ के मुसलमान जो है ना ये नाम को और जो है ना ये मज़हब चेंज करने के लिए बहुत ये कर रहे। और दूसरी बात ये है, मैं साहब एक सवाल, कम वक्त है, आपने दो सवाल पूछ चुका है, मैं उसका जवाब दूंगा, उसके बाद बाकी को मौका दिया जाएगा। भाई साहब ने सवाल किया कि अगर वेद में लिखा है तौहीद के बारे में, एक खुदा के बारे में, एक अल्लाह के बारे में और रिसालत के बारे में, तो हमें मज़हब चेंज करने की ज़रूरत क्या है। मैं कब कह रहा हूँ कि मज़हब चेंज करो, मैं कह रहा हूँ कि मज़हब पे पुख्तगी से अमल करो। आपके वेद में लिखा है, भगवद गीता में लिखेला है बुत परस्ती हराम है, गलत है। भगवद गीता चैप्टर नंबर 7, चैप्टर नंबर 7, भाग नंबर 7, श्लोक नंबर 20 में लिखा है कि ऑल दोज हुज इंटेलिजेंस हैज बीन स्टोलन बाय मटेरियल डिजायर्स, दे वर्शिप डेमी गॉड्स। जो कोई इंसान जो पैसे के पीछे, मटेरियलिस्टिक थिंग के पीछे भागता है, वो गलत खुदा की इबादत करता है, बुत परस्ती करता है, आइडल वर्शिप करता है। तो बुत परस्ती के खिलाफ कई श्लोक है आपके वेद में, भगवत गीता में। तो मैं कब कह रहा हूँ कि मज़हब बदलो, मैं कहता हूँ कि हिंदुइज्म पे पुख्तगी से अमल करो और बुत परस्ती ख़त्म करो। उसके आगे लिखा है आपके वेद में कि कई ऋषि आएंगे, अंतिम ऋषि आएंगे, और लिखा है कि अंतिम ऋषि का जो भी कहना है उसे मानो। तो अगर आप सच्चे हिंदू हैं तो आपको आखिरी ऋषि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है और जो पैगाम दिया है वो है कुरान, उसके ऊपर अमल करना आपके लिए फ़र्ज़ है। अगर आप नहीं करेंगे तो अच्छे हिंदू हो ही नहीं सकते। मैं कहाँ कह रहा हूँ कि आपका मज़हब बदलो, मैं कह रहा हूँ मज़हब पे पुख्तगी से अमल करो, और जब अमल करेंगे आपको मानने पड़ेंगे एक खुदा में और आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में और आखिरी पैगाम कुरान में। ये लिखा है क्रिश्चियन किताब में, जूश किताब में, हिंदू किताब में भी। आपने कहा नाम बदलना ज़रूरी है, नाम बदलना ज़रूरी नहीं है, नाम से कोई मुसलमान नहीं बन जाता। मोहम्मद, जाकिर, सुल्तान, अब्दुल्ला, अमल से बनता है, अमल से। अगर आप अपनी सारी रजा अल्लाह खुदा के हवाले करते हैं उसे कहते हैं मुस्लिम। आप अपना नाम बदलने से जाकिर, अब्दुल्ला, सुल्तान, शाकिर से मुस्लिम नहीं बन जाते। मुस्लिम बनते हैं आपकी सारी रजा अल्लाह के हवाले करना, फिर आप मुस्लिम बनते हैं। हिंदू के मानी क्या, हिंदू इज़ अ ज्योग्राफिकल डेफिनेशन, ज्योग्राफिकल इलाकी एतबार से डेफिनेशन है। जो कोई इंसान, जो कोई शख्स इंडस वैली के इर्द गिर्द रहता है, इन द लैंड ऑफ इंडस वैली, जो इंसान सिंधु नदी के आसपास रहता है उसे कहते हैं हिंदू। ये लफ्ज़ हिंदू सबसे पहले इस्तेमाल किया गया था अरबों ने जब इस देश में आए, तो हिंदू लफ्ज़ सबसे पहले इस्तेमाल किया था अरबों ने। तो ज्योग्राफिकली जो भी शख्स इस देश में रहता है उसे हिंदू कहते हैं। तो ज्योग्राफिकली मैं हिंदू हूँ, मजहबी एतबार से नहीं, ज्योग्राफिकली इलाके एतबार से। अगर आप कहते हैं कि हिंदू मतलब बुद्ध की पूजा करना, तो मैं हिंदू नहीं हूँ, लेकिन इलाके एतबार से मैं इंडियन हूँ, इलाके एतबार से मैं हिंदू हूँ, और खुदा को मानने के एतबार से मैं मुस्लिम हूँ, क्योंकि मैं सारी रजा अल्लाह के हवाले करता हूँ। और इस्लाम में भी नाम बदलना फ़र्ज़ नहीं है, नाम बदलना फ़र्ज़ नहीं। अगर वो नाम शिरकाना है, जिसमें शिर्क की बू आ रही है, तो बदलना फ़र्ज़ है, वरना नाम बदलना फ़र्ज़ नहीं। आप अपना पुराना नाम भी रख सकते, अमली तौर पे आप अल्लाह की बात मानो तो आप अच्छे मुसलमान बनेंगे। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। अगला सवाल हमारे गैर मुस्लिम भाई हैं तो सामने से करें। मेरा नाम टी रमेश है, मैं यूनाइटेड एयरफोर्स कोरियर में काम कर रहा हूँ। मेरा सवाल यह है कि थोड़े दिन पेपर में और मीडिया में देखा है, ऐसा जो स्पोर्ट्स स्टार है वो कहते हैं जो कपड़े से, तो कपड़े के लिए रिस्ट्रिक्शंस रखे से है, उनको रिस्ट्रिक्शंस करे, ऐसा खेलना नहीं। तो वही पिक्चरों में तो बहुत दिन से ऐसा कर रहे हैं, उसके लिए क्या है। और एक सवाल है मेरा,
मैं आपका क्यू टी वी देखता हूँ और वो रीजनल लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर ले तो बहुत अच्छा रहता है। भाई साहब ने दो सवाल पूछा है, दूसरा सवाल था कि मेरे क्यू टी वी के तकरीर है रीजनल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करे तो अच्छा है। मेरे तरफ से कोई भी मानियत नहीं है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, जो भी चाहे कर सकता है, नो कॉपीराइट। लेकिन मैं आपकी ज़बान नहीं जानता हूँ, आपके हैदराबादी लोग करना चाहिए, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, नो कॉपीराइट, इंशाल्लाह सवाब मिलेंगे। जहाँ तक कि पहला सवाल था कि इस्लाम में मीडिया में कुछ महीने पहले स्पोर्ट्स के बारे में रिस्ट्रिक्शन आया था कपड़े पहनने के बारे में, तो आपकी राय क्या है? आपका जो सवाल है वो सानिया मिर्ज़ा के बारे में है ना, सानिया मिर्ज़ा के बारे में ना, तो डायरेक्ट पूछिए ना, मुझे पता है कि हैदराबाद से ताल्लुक़ रखती हो। और ये सानिया मिर्ज़ा के इशू के बारे में कई महीनों तक इंडियन मीडिया फिर फॉरेन मीडिया से उछाली और ये एक टॉक ऑफ द टाउन फ्रंट पेज के ऊपर आ चुका था कि इस्लाम सानिया मिर्ज़ा के खिलाफ है, मौलाना लोग ने उसके खिलाफ बात की वगैरह वगैरह। मैंने काफ़ी रिपोर्ट पढ़ी लेकिन मेरी राय ये है कि ऐसे जब सवालात उठते हैं तो हमें हिकमत से काम लेना चाहिए, हिकमत से। मैं ये नहीं कहता हूँ कि जो मौलाना ने फतवा दिए या कई लोग ने जो कहे, अक्सर मौलाना ने सही फतवा दिए अक्सर, लेकिन काफ़ी पॉलिटिशियन बीच में आ गए हो सब, मैं मुख्तसर से आपको उसका बयान दूंगा। लोग कह रहे थे कि इस्लाम रिस्ट्रिक्ट्स इंटरनेशनल स्पोर्ट्स, के इस्लाम स्पोर्ट्स की तरक्की के खिलाफ है, और सानिया मिर्ज़ा से मीडिया पूछ रही थी कि इस्लाम हराम कहता है तो क्यों आप ऐसे कपड़े पहन रहे वगैरह वगैरह। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि सानिया मिर्ज़ा लॉन टेनिस में नंबर 31 थी, अभी 34 है, वापस से लगभग करीब है 31-34 नंबर पे है। आप सबसे नंबर वन टॉप सीड सेरेना विलियम्स से क्यों नहीं पूछते, क्यों नहीं उससे पूछते कि उसका मजहब उसे इजाज़त देता है ऐसे कपड़े पहनने की? आप मौलाना से क्यों पूछते कि इस्लाम में जायज़ है क्या नहीं? आप जाके प्रीस्ट से क्यों नहीं पूछते, आप जाके पोप से क्यों नहीं पूछते क्या सेरेना विलियम्स जो नंबर वन है ऐसे कपड़े पहनना क्रिश्चियनिटी अलाउ करती है क्या नहीं? पोप मेरे नज़रिए से बिल्कुल कहेंगे हराम है, क्लियरली लिखा है हिजाब के बारे में बुक ऑफ ड्यूटोनोमी में चैप्टर नंबर 22 वर्स नंबर 5 में हिजाब के बारे में लिखा हुआ है, फर्स्ट मिति चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 9 में कि औरतें अच्छे कपड़े पहनना चाहिए, सोबर मॉडेस्ट, द वुमन शुड वेयर मॉडेस्ट क्लोथ विथ शेम फेसडनेस विथ सोब्राइटी, शुड नॉट हैव ब्रेडेड हेयर ऑफ गोल्ड नॉ वे पर्ल्स। मतलब भड़कीले कपड़े नहीं पहनना चाहिए, सोने नहीं पहनना चाहिए और अच्छे से पेश आना चाहिए इज्जत के साथ, और क्रिश्चियनिटी में भी ऐसे कपड़े पहनना हराम है। अगर आप प्रीस्ट से पूछेंगे कोई भी प्रीस्ट कहेगा, इसीलिए आप देखते हैं कि नन लोग मुस्लिमा जैसे लिबास पहने, इस्लाम के लिबास पहने, पूरा जिस्म ढका हुआ है, सिर्फ चेहरा और हाथ कलाई तक दिखता है। तो आप जब कहते हैं कि जो लोग मजहबी है, जो औरतें मजहबी है उन्हें ऐसे कपड़ा पहनना चाहिए, हमारे हिसाब से हर औरत, हर मुस्लिम खातून मजहबी होना चाहिए और उसे अच्छे कपड़े पहनना चाहिए। मीडिया क्या करती है, उछालती है, और अफसोस की बात हमारे कई मुसलमान पॉलिटिशियन वो कहने लगे कि ये मौलाना है ना, ये सिर्फ मजहबी तक रहना चाहिए, स्पोर्ट्स में नहीं आना चाहिए, स्पोर्ट्स के बारे में नहीं कहना चाहिए। मैं ये मुस्लिम पॉलिटिशियन से कहता हूँ कि वो अपने पॉलिटिक्स तक महदूद रहो, इस्लाम के दायरे में मत आओ। वो कहता है कि मौलाना जो है ना ये हमारे स्पोर्ट्स वुमेन को तरक्की करने से रोकते हैं। मैं उनसे पूछता हूँ और कई हमारे गैर मुस्लिम पॉलिटिशियंस कहने लगे कि जो भी कोई सानिया मिर्ज़ा के खिलाफ है वो देश के खिलाफ है, हमारे हिंदू पॉलिटिशियंस। तो मैंने कहा कि जो भी कोई सानिया मिर्ज़ा के कपड़े का साथ देता है वो वेद के खिलाफ है, हिंदुइज्म के खिलाफ है। हिंदुइज्म में भी लिखा है, आप हिंदू किताब पढ़ेंगे, वेद पढ़ेंगे, जिल्द नंबर 10 लिखा हुआ है, चैप्टर नंबर 85 श्लोका नंबर 30, और ऋग्वेद में लिखा हुआ है जिल्द नंबर 8 चैप्टर नंबर 33 33,
मंत्रा नंबर 19 में कि ब्रह्मा ने, खुदा ने आपको औरत बनाया है, इसलिए नज़र नीचे करो और अपना सर ढाको। तो हिंदुइज्म में भी हिजाब है, तो ये हिंदू पॉलिटिशियन अपनी मजहबी किताब पढ़े ही नहीं। वो जो कहते हैं कि सानिया मिर्ज़ा के लिबास के खिलाफ है, वो देश के खिलाफ है। मैंने कहा जो सानिया मिर्ज़ा के लिबास के साथ है वो हिंदू मजहब के खिलाफ है। और मैं कहता हूँ ये पॉलिटिशियन से चाहे हिंदू या मुस्लिम हो कि इंटरनेशनल स्पोर्ट्स को तरक्की से रोकना नहीं चाहिए। हम जानते हैं कि पहले लॉन टेनिस में, बैडमिंटन में हम देखेंगे ख्वातीन पूरे कपड़े पहनती थी, पूरी ढकी हुई थी। जैसे टाइम गुजरता जा रहा है कपड़े कम होते जा रहे। तो पहले तो लोग खेलते थे, मुस्लिम और गैर मुस्लिम ख्वातीन भी। अभी क्यों ज़रूरी आ गई? मान लो मैं कहता हूँ अगर कल बीच वॉलीबॉल इंटरनेशनल स्पोर्ट्स हो जाएगा जिसमें औरतों को बिकिनी पहन के खेलना होता है, तो क्या आप अपनी बेटी को भेजेंगे बीच वॉलीबॉल खेलने के लिए? कौन सा हिंदुस्तानी पॉलिटिशियन अपनी बेटी को बीच वॉलीबॉल खेलने के लिए भेजेगा? बीच वॉलीबॉल जानते हैं आप? बीच वॉलीबॉल अगर कल वो इंटरनेशनल स्पोर्ट्स बन गया तो क्या भेजेंगे अपनी बेटी को बीच वॉलीबॉल खेलने के लिए? और मैं जानता हूँ कि कपड़े पहनने से कुछ परफॉर्मेंस में तब्दीली हो सकती है, 1%, 0.5%, 5% हो सकती है। लेकिन अगर खाली कपड़े पहनने से कुछ फर्क आता है, 0.5%, 1%, हम जानते हैं कि स्विमिंग के लिए कम कपड़े पहना जाता है तो क्या स्विमिंग और अच्छे से हो सके? अगर आप अक्कल लड़ाएंगे तो कपड़े नहीं पहनेंगे सबसे अच्छी स्विमिंग होंगी, तो क्या बिना कपड़े स्विमिंग करेंगे? आप बोलेंगे नहीं नहीं, ये मेरी आपका महदूद, मेरी मॉडेस्टी है इतना पहनना, बिकिनी पहनना आपकी मॉडेस्टी। हमारी मॉडेस्टी है कि सतर ढकावाना चाहिए। आपका लेवल ये है, हमारा लेवल वो है। लेकिन अगर आप सचमुच हिकमत जानते तो कपड़े मत पहनो ना, क्यों कपड़े पहनते? आप देखेंगे कहाँ होता है, ऐसा नहीं होता है। तो इसीलिए हमें मीडिया की बाजी उल्टी करना चाहिए। जब मुझे पूछा गया था क्या सानिया मिर्ज़ा ऐसे कपड़े पहनती है, क्या सही करती है, तो मैंने कहा आप सानिया मिर्ज़ा को फिलहाल आप ये देखिए कि कई मुसलमान क्रिकेटर्स चाहे वो हिंदुस्तान के लिए खेल रहे या चाहे पाकिस्तान के लिए खेल रहे, नमाज के वक्त नमाज भी नहीं पढ़ते, जुम्मा नमाज भी नहीं पढ़ते। सही हदीस में आता है कि काफिर और मुस्लिम के दरमियान जो फर्क है वो नमाज है, सलाह। कम से कम सानिया मिर्ज़ा नमाज तो पढ़ती है, सलाह तो पढ़ती है अल्हम्दुलिल्लाह। हो सकता है कल वो कपड़े भी अच्छे पहनेंगी इंशाल्लाह, क्यों नहीं। तो मैं कहता हूँ कि जो ये मुसलमान क्रिकेटर्स सानिया मिर्ज़ा से और बड़ा हराम कर रहे, सानिया मिर्ज़ा से बड़ा हराम कर रहे, कम से कम नमाज तो पढ़ती है, उसके लिए हमें उसका साथ देना चाहिए। अगर कुछ गलती कर रही है हमें उसके साथ हिकमत से पेश आना चाहिए और कहना चाहिए अल्लाह ताला उन्हें इंशाल्लाह हिदायत देंगे, कम से कम नमाज तो पढ़िए। हो सकता है चंद महीने बाद या चंद साल बाद हो सकता है कि अल्लाह ताला उसे हिदायत देगा, वो कपड़े भी अच्छे पहनेंगे। और मैं जानता हूँ कि परफॉर्मेंस में शायद 0.5%, 1% हो सकता है कि लंबे कपड़े पहनने से परफॉर्मेंस में कमी हो, लेकिन जब अल्लाह का साथ है तो परफॉर्मेंस में कितनी तरक्की होंगी। अल्लाह ताला फरमाते सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 160 में कि इफ अल्लाह फॉरसेक्स यू नन कैन हेल्प यू, अगर अल्लाह आपका साथ छोड़ दे तो कोई भी आपकी मदद नहीं कर सकता, और अल्लाह अगर साथ दे तो कोई भी आपको हरा नहीं सकता। तो इसीलिए मोमिनों से अल्लाह पे भरोसा रखने के लिए कहिए। तो हो सकता है सानिया मिर्ज़ा इंशाअल्लाह कुछ दिन बाद, चाहे हफ्ते हो या महीने हो या साल हो, हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह उसे हिदायत दे और वो कपड़े भी अच्छे पहने और इंशाअल्लाह तरक्की भी करे। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। जैसा कि मैं आपसे कह रहा था कि वक्त की किल्लत है और सवाल करने वाले ज़्यादा, मगर कानून का एहतराम ज़रूरी है, लिहाजा हम आज की इस नशिस्त को ख़त्म करते हैं।